गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, मैं सर सी अरुण आहूजा, जनरल सेक्रेटरी ऑफ टैक्स लॉ एजुकेयर सोसाइटी, वेलकम यू ऑल टू दिस जूम सेशन। क्रिएटिंग ए लेगेसी इज द जॉब हाफ डन। व्हाट्स इक्वली इम्पोर्टेंट इज टू प्रोटेक्ट दैट लेगेसी। देर आर लॉट ऑफ मिथ्स एंड मिसकंसेप्शंस अबाउट एचयूएफ। क्या दोस्तों, क्या एचयूएफ तभी एग्जिस्टेंस में आ सकता है जब एचयूएफ किसी एसेट्स का ऑनर हो? दोस्तों, क्या एचयूएफ का एग्जिस्टिंग मैरिज पे ही हो जाता है या एट द टाइम ऑफ बर्थ ऑफ फर्स्ट चाइल्ड? ये कुछ मिथ्स और एचयूएफ के बारे में, जिसके बारे में डॉक्टर डॉक्टर गिरीश आहूजा जी आज हमको डिस्कस करेंगे। क्रिएटिंग, और कुछ लोग कहते हैं कि क्रिएटिंग और रजिस्टरिंग द एचयूएफ इज फेयरली इजी, ये बहुत आसान काम है, बट कॉम्प्लिकेशंस में अराइज लेटर। यू ओपन ए पंडारा बॉक्स व्हेन यू क्रिएट एचयूएफ, कि आप एचयूएफ करने के बाद वो उसकी जो सक्सेशन एक्ट है उसके बारे में जो डिस्कशन करना है, क्योंकि ये बहुत वास्ट टॉपिक है। और इसके बारे में एक चाहिए, कुछ दिन पहले हमने डॉक्टर रवि गुप्ता जी का हमने वेबिनार किया था विल के ऊपर, वो भी आप हमारे यूट्यूब पे अवेलेबल है, तो आप उसको भी जरूर देखिएगा। तो अब लेट अस डिस्कस वेरियस एस्पेक्ट रिलेटिंग टू ऑनरशिप, सक्सेशन ऑफ एसेट्स विद स्पेशल रेफरेंस टू एचयूएफ इन टुडे सेशन। Now I invite my guru, Dr. Ravi Gupta, the president of the society, for opening remarks and request him to welcome chief patron of our society, Dr. Girish Ahuja, our Bhishma Pitamah. Welcome, Dr. Ravi Gupta. Thank you, Arunji. Sir, a very warm welcome to you, sir. Girish, sir. Welcome, sir. Welcome. Thank you very much. And very आपस में हम करते थे, you scratch my back, I scratch your back. This is happening. Sir, very warm welcome to all the participants also. We are making full use of the time available with us and the technology available. And this is a very good feature that we have found during these days to keep the process of learning keep going. And when we have speakers like Dr. Girish Ahuja, participants are almost willing to join any time that we inform them about the program. And it's a pleasure that we have again Dr. Girish Ahuja speaking to us today on this topic of succession planning with reference to HUF also. Friends, I feel what Girish Ahuja ji will be telling you is for your consumption, not for his implication. Dr. Girish Ahuja ji ne apna life ka gear jo hai wo ek reverse gear mein dal rakha hai. For the last 10 years, अगर 64 साल से आज उनकी उम्र 74 होनी चाहिए थी, but from 64 today is 54. ठीक है भैया। चल रहे हैं, तो succession planning की उनको जरूरत नहीं है, but yes, for our consumption, for our knowledge, he will be deliberating on this topic today. HUF is another topic which is a very mysterious topic. HUF, as you would be aware, is a unique concept, I think, which we have only in our country. In no other country have we found this concept as a taxable entity. And therefore, whatever provisions we are going to study about HUF, I think these will be unique only to taxation in India. And moreover, Income Tax Act does not deal with the concept of HUF as is dealt with in the other laws. And HUF is more of a personal law, emanates from the Hindu practices from which the HUF concept has been derived from. And sir will deliberate upon this and tell you how HUF comes into existence, whether I have to create an HUF, and if I have an HUF, what will be the taxability of that. I think with that, we will invite Dr. Girish ji to start the deliberations of today. Thank you, sir. Good morning to all. President of the Tax Law Educator Society, Ravi Gupta ji, and Secretary Arun Gupta, Arun Ahuja ji, Gupta reh jate hain sare jab bhi hum baat karte hain, lekin Arun Ahuja ji, of course. And of course, sitting in front of me, Dr. N.K. Gupta also, he is also watching this program. We have Ashwini Jindal from Jalandhar, and we have also from Chandigarh, Mr. Abhi bataya maine aapko, कल के, और बाकी सब लोग जो बैठे हैं, मैं सबको
प्रणाम है, प्रणाम मेरे को करना सीख गया इसलिए कि मुझे एसोसिएशन आ गई रामदेव जी से, और रामदेव जी प्रणाम ही करते हैं, मुझे भी प्रणाम करते तो मैं भी प्रणाम करने की आदत पड़ गई है थोड़ी सी, और कोई ज्यादा बात नहीं है। लेट मी टेल यू सर, यू हर्ड डॉक्टर रवि गुप्ता ऑन दैट डे एंड दैट वॉज रिगार्डिंग विल, लेकिन ना तो डॉक्टर गुप्ता ने अभी तक विल बनाई है और ना ही मैंने बनाई है। कहते पढ़ाना, किसी को बताना, प्रीच करना, लेक्चर देना बहुत आसान है, लेकिन उसको एक्ट करना सबसे बड़ा काम है। इनको मैंने भी कहा चलिए हम विल बनाते हैं, हाँ ठीक है इनकी एक ही बेटी है, और बेटी है तो क्या कह रहे हैं उनको जाएगा, लेकिन विल के क्या फायदे हैं वो उनको इन्होंने ही बताए थे। इन्होंने अभी तक विल नहीं बनाई है और विल बना के रजिस्टर भी नहीं कराई, पहले बनाएंगे तो रजिस्टर कराएंगे ना। अरे विल रजिस्टर कराना ज्यादा इंपॉर्टेंट है, रजिस्टर्ड विल के कई फायदे, ना इन्होंने बनाई ना मैंने बनाई। बातें हम बहुत करते हैं लेकिन काम नहीं करते हैं। कहते दूसरों को तो हम समझा रहे हैं, अपने लिए नहीं कर रहे, इसलिए बोल रहे रवि जी को मैं बार बार, ताकि ये तैयार हो जाए, हम हफ्ते 10 दिन में ये काम जब खत्म शुरू हो जाए तो ये शुरू कर दें कि ये बिल बनाकर रजिस्टर करानी। सर रजिस्टर कराने का फायदा है, अदरवाइज रजिस्टर नहीं है तो कोई बात नहीं, बिल ना रजिस्टर में क्या है, आपको इंडिया में सिर्फ 3 जगह छोड़कर बाकी कहीं प्रोबेट लेनी, यू डोंट हैव टू टेक एनी प्रोबेट फ्रॉम एनीवेयर एक्सेप्ट 3 places. वन प्लेस इज ऑफ कोर्स मुंबई, सॉरी महाराष्ट्र, अनदर इज कलकत्ता बंगाल, एंड थर्ड ऑफ कोर्स इज चेन्नई। इन महाराष्ट्र व्हेन यू टेक ए प्रोबेट यू हैव टू पे ओनली 75,000 रुपीज मैक्सिमम, देयर इज अ स्लैब बट मैक्सिमम इज 75,000। इन वेस्ट बंगाल द मैक्सिमम इज 50,000, इन चेन्नई और व्हाट वी कॉल इट एज तमिलनाडु इट इज 25,000, बट इन दिल्ली देयर इज नो रिक्वायरमेंट, अदर प्लेसेस देयर इज नो रिक्वायरमेंट फॉर टेकिंग ए प्रोबेट। प्रोबेट तो तभी ली जाती है, वी टेक प्रोबेट ओनली व्हेन देयर इज अ डिस्प्यूट, इफ देयर इज नो डिस्प्यूट देयर इज नो रीजन फॉर गोइंग फॉर अ प्रोबेट। बट समटाइम्स व्हाट रियली हैपेंस इज इन अ बैंक वेयर समटाइम्स दे से नो नो प्लीज ब्रिंग अ प्रोबेट। तो सबसे पहले तो मैं ये बताता हूँ, वॉट एवर यू हैव रिटन अ विल और यू आर नॉट ए रिटन अ विल, वॉट एवर बैंक अकाउंट यू हैव, फर्स्ट थिंग हैव अ जॉइंट अकाउंट, एंड थर्ड हैव अ नॉमिनी ऑल्सो इन दैट अकाउंट, so that you may not have difficulty in taking the money from bank back, money back from bank after somebody died. Now it is difficult for taking money. Sometimes you take registered will also. Still they insist, please bring the probate. Normally they should not insist, but they are in the habit of doing it because they are in Bombay. Bombay people go for probate. They don't realize that there is no need of a probate. A registered will is an okay will, no problem. But let me tell you, for mutation and for others, there is absolutely no necessity. They will do it on registered will also, and they will do it on succession also, which I'll talk to you just now. But in a case you have a bank account or any other account, financial, whatever, you have shares, you have what you call a mutual fund, you have bank account, all these places, it is better to first have a joint account with your, normally with your spouse. If you don't have spouse, then with anybody else, with your spouse. And secondly, nominee should also be there. Sometimes we don't give name of the nominee there. Nominee should. Let me tell you, nominee is not the owner. Nominee is not the owner. Nominee is only a trustee. Only as a trustee. So that day he spoke to you about registration or will or will. One more point I want to add, jo mujhe bhi pata laga recently. That if you have not got your will registered, this can be registered even after the death of the person. It can be registered even after the death of a person. You know, the beneficiary can go and get that will registered. The only advantage of registered will, I tell you, is in this case will be the banks may agree to that registered will, or even what you call the transfer of property will be simplified in that manner. If you have a registered will, you can get it registered even after the death also, and there is no time limit for that. Only difficulty, which was the recent amendment in the 2007 in the Registration Act 1908, where you have been told that when you get your will registered, if I want to get my will registered, I have to go there personally. 2 witnesses are also supposed to go with me personally, and they have all that photograph and everything. So for that amendment was not there earlier. Now it is a requirement that if you want to get your will registered, although it is not necessary to get your will registered, Registration Act does not talk about
registration of a will, but it is better if you get a will, get the will registered. But if you go for registration, registered will, let me tell you, you have to go personally there. Otherwise, you have to call them. If there are some, if it's not possible for them, they charge a nominal fee. You have to go call them. Otherwise, you have to go there with your two witnesses and get the will registered there. They take a photograph and everything. लेकिन मैं अब क्या आ रहा हूँ? कहते तो हम बहुत है, करा लेंगे, लेकिन एक मिनट का भरोसा नहीं है किसी की जिंदगी का, एक मिनट का भरोसा. तो हमारे पास एक और एक्ट है. देखिए, देयर आर टू. हिंदू लॉ इज नॉट ए कोडिफाइड लॉ. हिंदू लॉ कोई कोडिफाइड नहीं है, इट गोज बाय द कन्वेंशन. इवन मुस्लिम लॉ इज नॉट ए कोडिफाइड लॉ. वी हैव सम कोडिफाइड लॉ फॉर हिंदू. Earlier was Special Marriage Act 1954. Then it came Hindu Marriage Act 1955, Hindu Adoption Act, Hindu Guardian and Minority Act. Ye codified act hain. Lekin succession ke liye, there are two codified act for Hindus. One is called Indian Succession Act 1925. Jo Ravi ji ne us din aapse baat kari, that is Indian Succession Act 25, that you write a will. You write a will. If you don't write a will, then we have another codified law, Hindu Succession Act 1956. Dekhiye, jab intestate, whenever there is an intestate death, that means you have not written a will, then the property will pass on to the legal heir as per Hindu Succession Act 1956. If I write a will, my wish, whichever way I want to give my property to any person, to relative or non-relative, it is all my will. But if I don't write a will, what is the law prevailing in this country? It is a codified law for Hindus. Again, I have told you, it is for Hindus. And what do you Hindus? Hindu means who follow the Hindu religion. It includes Arya Samajis also. It includes cult of that Brahmo or Prarthana or Lingyar. They also include Veer Shaivya. They are part of Hindus. Let me tell you. Hindu, a child born to parents who are Hindus, or both parents are Hindu, the child is also called Hindu. If both parents are Hindu, if one of the parent is Hindu, the another parent is not an Hindu, then how the child was brought up? If they were brought out as per the Hindu religion, as per the Hindu convention, then he will be called Hindu. Anybody who convert himself to a Hinduism is also called Hindu. And anybody who has reconverted, first he was Hindu, then he converted to some other, then he reconverted, is also called Hindu. So I was born with my both parents as Hindu, so I am Hindu. My both parents were Hindu, so I am Hindu. So Hindu is my religion. So Hindus includes Buddhists, Sikhs, and Jains also. That is, those who follow the religion of Buddhism or Jainism, or they follow the religion of Sikhism, they are also called Hindu. Now I'm coming to, suppose you have not written a will, or if you have written a will for certain assets, for other assets you have not written a will. Because you can write a will for all the assets which you may acquire also in future. You can write a will for that which you may acquire in the future. But suppose you have not written a will. You have not written a will. Or you have written a will only for few items. Then we have very important section, Section 8 of the Hindu Succession Act. Section 8 to Section 13. Talks about death of a male Hindu. And Section 14, 15, 16 of the Hindu Succession Act 1956 talks about death of a female Hindu. Now I'm taking self-acquired property, my property. Please try to understand. Where a Hindu male dies, intestate. Intestate means without writing a will. His property, his estate, his assets will go to his legal heir of class one. Legal heir of the class one, please, I'm voting more. Legal heir of the class one in their individual capacity and in equal ratio. Please note two very important points. If I die, I can't say you, because everybody has to die, but normally I give the example of you and you, you do this thing, you. But today I'll give example of myself. If I die intestate, my assets will go to my legal heir of class one.
but in their individual capacity. Please note the word individual capacity and not in as HUF. And equal ratio, I'll tell you that. But suppose I have four legal heirs of class one, 25, 25, 25, 25. I have three legal heirs of the class one, one third, one third, one third. I have only two legal heirs of the class one, 50, 50. I have only one legal heir of the class one, 100%. 100% go to him. But suppose there is no legal heir of the class one. Ek bhi nahi hai, no legal heir of the class one. It will go to the legal heir of class two. Legal heir of the class two. And in class two, there are different entry. One entry, first entry, second entry, third entry, fourth entry. Entry-wise, equal ratio. I'll give you legal heir of class two. Now, legal heir of class two comes only when there is no legal heir of the class one. Now, let us take another case. There is neither a legal heir of class one nor a legal heir of the class two. Then it will go to agnates. Agnate means blood relation of brother, of father. It will go to agnates of father. But suppose there is neither from one class one nor from class two, and now nobody is from agnates also. Then it will go to cognates. Cognates means mother relations, blood relations. It will go to cognates. Agar class one ka bhi nahi hai, class two ka bhi nahi hai, agnates bhi nahi hai, aur ek cognates hi nahi hai, to main kehta hu is duniya mein kar kya raha hai, aaya kis liye? Tera to koi hai hi. Jab tera koi hai hi nahi, the government of India ko jaye. Government of India ko jaye. Government will take over that. Ye soch ke chaliye, ye law hai. कि अगर तो आपका क्लास वन है तो ओनली क्लास वन इफ नो वन इन क्लास वन देन क्लास टू इफ नो वन इन क्लास टू देन एग्नेट्स इफ नो वन इज इन एग्नेट देन कॉग्नेट्स इफ नो वन देयर गवर्नमेंट ऑफ इंडिया दिस इज द लॉ ऑफ द लैंड आई एम कमिंग बैक टू यू हु आर द लीगल हेयर ऑफ क्लास वन सब पूछते हैं क्लास वन में कौन आता है नंबर वन वाइफ नंबर टू चिल्ड्रन बोथ सन्स एंड डॉटर Children. And number four, there is one more. Oh, two ko maine son and daughter ko alag kar diya. Isliye two and three. Number four, one more. And she is mother. Mother is a legal heir of class one. She will. Get the equal share of what others get. Suppose I have two sons, wife and mother alive. One fourth will go to wife. One fourth will go to son, one fourth will go to daughter, and one fourth will go to mother. Whether mother is dependent or independent, it does not make any difference. Mother gets, father does not get. This is the law of the land. Mother gets equal share. Wait a minute. If mother is not alive, my mother is not alive, then what will happen? If she was alive, she would have got the share. If she is not alive, nothing, no calculation for mother. Then suppose I have two children and wife, one third to the wife, one third to the son, one third for the daughter. Suppose I have three children, one fourth for the wife, one fourth for first child, one fourth for second child, one fourth for third child. Jitne bhi bachche hain, sabko equal milega. One fourth, one fourth, one fourth, unka ho gaya wife ka. This is number one. Number two, let's say the wife is not alive. I lost my wife about 4 years back, approximately 3.5 years back. And the wife is not alive. If she had been alive, she would have got it. If she has pre-diseased me, nothing. No share calculation for wife. It is only the children who will get it. Wife is not there. If she had been there, she would have got the share. Mother is not there. If she had been there, she would have got the share. Both are not there. Now my children will get it in equal ratio. Equal ratio. If there are two children, 50-50. Three children, one-third, one-third, one-third. Three se jada, aajkal to bhool jao. Purane jamane ki baatein alag thi. Paanch-paanch, das-das, bara-bara bhi hote the. Ab to do hi bohat hai. Ab to log ek hi karne lag gaye. Pata nahi kya ho gaya, ek hi karne lag gaye. Lekin ek mein bhi kai problem hai, main bata dunga aapko. Ki baap aur beta, unki banti nahi hai. Kai baar aisa hota, main batata hu. मैं जरूर बेटा नहीं कह रहा वाइफ भी हो सकती है वो बेटी भी हो सकती है मैं नहीं कह लेकिन
कमिंग बैक कि जितने भी बच्चे हैं सबको इक्वल मिलेगा। अब सुन लीजिएगा ध्यान से, भगवान ना करे अगर एक सन था अनमेरिड था, ही प्री डिजीज इज द फादर, अनमेरिड मैंने बोला, ही प्री डिजीज इज द फादर, फादर की डेथ से पहले ही उसकी डेथ हो चुकी है, तो सन का शेयर कैलकुलेट नहीं होगा, नहीं कैलकुलेट होगा अगर उसकी डेथ पहले ही हो गई। डॉटर थी, अनमेरिड थी, शादी नहीं हुई थी अभी, एंड शी प्री डिजीज इज द फादर, उसका भी शेयर कैलकुलेट नहीं होता, उसका भी केयर कैलकुलेट नहीं होता। सो ये पॉइंट अब आया, भगवान ना करे बेटे की डेथ हो गई और उसकी वो मैरिड था, तो इस केस में व्हाट विल हैपन, व्हाट वुड हैव बीन द शेयर हैड द सन बीन अलाइव, विल गो टू हिज लीगल हेयर, इन लीगल हेयर इन इक्वल रेशियो, और प्री डिजीज सन के जो लीगल हेयर होंगे उसमें होगा विडो ऑफ द प्री डिजीज सन एंड चिल्ड्रन ऑफ द प्री डिजीज सन। पहले तो उस सन का क्या शेयर होता अगर वो जिंदा होता, मर गया बेचारा, शादीशुदा था, व्हाट वुड हैव बीन हिज शेयर, सपोज अगर वो जिंदा होता उसका 1/3 बनता है, तो वो 1/3 शेयर उसके बच्चों को और उसकी विडो को जाएगा, इक्वल रेशियो, 1/9, 1/3 का मतलब 1/3 अबाउट डिवाइड बाय 1/3, 1/9, 1/9, 1/9, इक्वल रेशियो में जाएगा उसके विडो को, सन को और डॉटर को, अगर ज्यादा है सन डॉटर वो भी इक्वल रेशियो, जितनी भी डॉटर है प्लस द विडो इक्वल रेशियो में जाए। अगला बोल रहा हूं प्री, देखिए कितना भगवान से अनफॉर्चुनेट हो जाता है, प्री डिजीज सन ऑफ ए प्री डिजीज सन, सन भी प्री डिजीज, उसका सन भी प्री डिजीज हो गया बिफोर द डेथ ऑफ द ग्रैंडफादर, प्री डिजीज सन ऑफ ए प्री डिजीज सन, जितना शेयर उसको मिलना था दैट वुड गो टू हिज लीगल ईयर, और उसके लीगल ईयर होंगे उसकी विडो और उसके बच्चे, प्री डिजीज सन के, प्री डिजीज सन के बच्चे। ये मैं सन की बात कर रहा था, अब मैं बात करने जा रहा हूं प्री डिजीज डॉटर मैरिड, प्री डिजीज डॉटर मैरिड, व्हाट वुड हैव बीन हर शेयर हैड शी बीन अलाइव, दैट विल गो टू हर चिल्ड्रन, प्लीज टू हर चिल्ड्रन, हस्बैंड को नहीं, वहां पर विडो को जा रहा था सन के विडो को, या हस्बैंड को नहीं मिलेगा उसके चिल्ड्रन को मिलेगा, व्हाट वुड हैव बीन हर चिल्ड्रन। देखिए हस्बैंड नहीं आएगा इसमें, हस्बैंड आएगा कैटेगरी देखेंगे, यहां नहीं आ रहा, चिल्ड्रन एंड प्री डिजीज सन ऑफ ए प्री डिजीज डॉटर उसके चिल्ड्रन, प्री डिजीज सन ऑफ ए प्री डिजीज डॉटर ऑफ ए प्री डिजीज डॉटर उसके चिल्ड्रन को मिलेगा। बात समझ में आ गई, ये पहली कैटेगरी में आते हैं। मैं एक और पॉइंटर बता दूं, ये मिथ है, पोते का अपने दादा की प्रॉपर्टी में कोई हक नहीं है, कोई हक नहीं है सेल्फ अक्वायर्ड प्रॉपर्टी, चाहे कुछ भी कर लो जब तक उसका फादर जिंदा है पोते का कोई हक नहीं है। फादर भगवान ना करे डेथ हो जाए तो पोते का हक आता है, क्योंकि वो प्री डिजीज सन के चिल्ड्रन माने जाते हैं, या पोती का भी हक नहीं है, सिर्फ बेटा बेटी बीवी माँ, अगर वो जिंदा है तो नीचे नहीं जाता, ये मिथ है। HUF अलग चीज है, HUF में बाई बर्थ आ जाता है, वो मैं बाद में बताऊंगा, मेरी प्रॉपर्टी का हक मेरे ग्रैंड चिल्ड्रन के पास नहीं होगा अगर मेरे चिल्ड्रन अलाइव हैं। हाँ, जो भगवान ना करे कोई ऐसा चाइल्ड है जिसकी मैरिज हो चुकी थी और वो प्री डिजीज हो चुका है, तो जो शेयर उसको मिलना था वो उसके बच्चों को जाएगा, अगर सन था तो उसकी बीवी को भी जाएगा सन की, अगर डॉटर थी वो प्री डिजीज हो गई और मैरिड थी तो उसके बच्चों को जाएगा, हस्बैंड को नहीं जाएगा। मेरे ख्याल मैंने काफी क्लियर कर दिया है कि क्लास वन के लीगल हेयर, अगर कोई भी फिर भी डाउट होगा तो आप दोबारा पूछ लेना, लेकिन क्लास वन में मैंने बिल्कुल क्लियर कर दिया है। एक बार दोबारा रिपीट कर दूं कि अगर माँ नहीं है तो उसका कोई शेयर नहीं, बीवी नहीं है तो उसका शेयर नहीं है, अनमेरिड सन था, अनमेरिड डॉटर था जो प्री डिजीज फादर के हो गया तो फादर की प्रॉपर्टी में उसका कोई शेयर नहीं, मैरिड सन था, मैरिड डॉटर थी, अगर वो जिंदा है
तो उन्हीं को मिलना है, पोतों को, पोती को, नाती को, नातों को कोई हक नहीं है। लेकिन अगर डॉटर सन मैरिड था, उसकी अनफॉर्चुनेट डेथ हो चुकी है, प्री डिजीज द फादर, तो उसके ग्रैंड चिल्ड्रन को, उसके चिल्ड्रन को और उसकी विडो को मिलना है, सन की विडो को। डॉटर था, डॉटर की मैरिड हो चुकी है, उसके बच्चे हैं, तो बच्चों को मिलेगा, हस्बैंड को नहीं मिलेगा। अगर बच्चे नहीं है तो वो कैटेगरी वन में नहीं आएगा, हस्बैंड को नहीं मिलना है। उसके प्री डिजीज डॉटर अगर मैरिड है तो, अब प्री डिजीज सन ऑफ ए प्री डिजीज सन मैंने बोला तो उसके बच्चों, व्हाट कितना, जितना शेयर उनका मिलता पर कैपिटा पर स्ट्राइप लेकर, फिर हम उसको पर कैपिटा डिवाइड करते। मैं जान के थोड़ा हिंदी में बोल रहा हूँ क्योंकि यहाँ सारे चार्टर्ड अकाउंटेंट नहीं है, तो उनको जरा आहिस्ता आहिस्ता, नहीं तो मैं स्पीड में बोल जाता हूँ, आहिस्ता आहिस्ता समझाने की कोशिश कर रहा हूँ, क्योंकि ये सबके काम की चीज है, इसलिए मैं आपको ये बता रहा हूं। अब अगला पॉइंट सुनिए, लेट अस अज्यूम कि क्लास वन का कोई भी नहीं है, कोई है ही नहीं, वाइफ की भी डेथ हो चुकी है, या ये वाइफ की भी डेथ हो चुकी है, मदर की भी डेथ हो चुकी है, बच्चों की भी, और यहां अनमैरिड था, अनमैरिड था, अगर उसकी डेथ हो जाती है और वो उसकी डेथ हो गया खुद की अपनी, वो अनमैरिड था और उसकी डेथ हो जाए, तो वाइफ तो है ही नहीं, बच्चे तो है नहीं, उनको मिलना ही नहीं है, तो किसको मिलना था? उसकी मदर को मिलना था क्लास वन में, 100% मदर को मिलना था क्लास वन में। अगर वो मैरिड नहीं था सन, तो उसकी मदर को 100% मिला। मेल मेंबर की बात कर रहा हूं, फीमेल की अभी बात नहीं कर रहा। वो अनमैरिड था और उसकी डेथ हो गई, तो वाइफ होने का मतलब नहीं है, चिल्ड्रन होने का मतलब नहीं है, तो मदर को मिलेगा क्लास वन में, और वो नहीं है तो फिर क्लास टू में जाएगा। लेकिन एक मैं बता दूं, चाइल्ड का क्या मतलब, चाइल्ड चाहे मेजर हो या माइनर हो, चाइल्ड चाहे नेचुरल हो चाहे अडॉप्टेड हो, कोई फर्क नहीं पड़ता, अडॉप्टेड अंदर हिंदू अडॉप्शन है, अगर अडॉप्टेड हो कोई फर्क नहीं, चाइल्ड मैरिड हो या अनमैरिड हो कोई फर्क नहीं पड़ता। और भी चीज बताऊं, चाइल्ड लेजिटिमेट हो या इलेजिटिमेट हो कोई फर्क नहीं पड़ता, चाइल्ड कभी इलेजिटिमेट नहीं होता, इट इज द रिलेशनशिप ऑफ द पेरेंट्स विच इज इलेजिटिमेट, चाइल्ड इज नॉट टेकन एज इलेजिटिमेट, रिलेशनशिप ऑफ पेरेंट्स इलेजिटिमेट है। मैं तो कई बार बताता हूँ सब जगह कि हमारे यहाँ आजकल बच्चे नर्सिंग होम में पैदा होते हैं और बाप कोर्ट में पैदा होता है, आजकल बाप कोर्ट में पैदा हो रहे हैं, आपने देखा ही है, कौन सा बाप शायद पहली बार आपने सुना होगा, कोर्ट में पैदा हुआ, डीएनए कराकर उसने मान लिया था कि ये मेरा बेटा है, बेटे को बाप का प्यार नहीं था, बेटे को बाप की जदाद का प्यार था, कि अगर मैं प्रूव हो जाऊं कि मैं इलेजिटिमेट चाइल्ड हूं तो मेरे को वो शेयर मिल जाएगा, अगर वो इंटरेस्टेड, बाप को तो इतना प्यार था, और बाप कोर्ट में पैदा हो गया, तो ध्यान रखना कोई भी हो सकता है, ध्यान रखना कोर्ट में पैदा कर सकते हैं कि आप बाप हैं हमारे, ये पहले बता दूं, मैंने इशारा किया है, समझ लेना मैं क्या कह रहा हूं, तो कोई भी पैदा हो कह सकता है ये मेरा बाप था, और वो बाप अगर प्रूव हो गया तो फिर उसका हक है इंटरेस्टेड डेथ में, उसमें नहीं है, रजिस्टर्ड विल में तो जिसका नाम होगा वही होगा, और रजिस्टर्ड विल में आप अगर या विल में आप अगर चिल्ड्रन लिख देंगे तो इलेजिटिमेट चाइल्ड का हक नहीं है, लेकिन अगर आप चिल्ड्रन लिख देंगे मेरे चिल्ड्रन तो इलेजिटिमेट का हक नहीं है विल में, लेकिन अगर आप लिख देंगे कि वो कोई और भी तो फिर उसका भी हक है, मैं बता रहा हूँ, लेकिन इंटरेस्टेड डेथ में इलेजिटिमेट चाइल्ड का पूरा हक है, मैं पहले बता दू, सो चाइल्ड चाइल्ड होता है, लेकिन स्टेप सन का हक नहीं, स्टेप चाइल्ड का नहीं, सन का हक फुल ब्लड का है या हाफ ब्लड का है, यूट्रिन ब्लड का नहीं, यूट्रिन ब्लड समझते हैं, यूट्रिन ब्लड का वो है जो बीवी किसी और हस्बैंड का लेके बच्चा लेके साथ में आ जाए, वो यूट्रिन ब्लड वाला भाई होता है, जो बीवी की ऑलरेडी कहीं शादी हुई हो और उसे दूसरी शादी करा ले औरत, सॉरी बीवी कह रहा हूँ, एक लेडी की ऑलरेडी शादी हुई हो, उसके हस्बैंड की डेथ हो गई और लेडी ने दोबारा शादी करा ली दूसरे आदमी से, जो बच्चा वो लेके आएगी साथ में वो यूट्रिन ब्लड माना जाए, उसका कोई हक नहीं, उसका कोई हक नहीं है, मैं बता दूं, ओनली आपका अपने बच्चे का हक है, अगर मां स्टेप है तो मां स्टेप का कोई हक नहीं है क्लास वन में, अगर अगर मां स्टेप है तो क्लास वन में उसका कोई हक नहीं है, अगर मेरी मदर, भगवान मेरी मदर तो स्टेप नहीं थी भैया, जब वैसे बता दूं, अगर मेरी मदर स्टेप होती तो उसका कोई हक नहीं है क्लास वन में, क्लास टू में कहां पर आता है बताऊंगा, आइए अब मैं क्लास टू में जा रहा हूं,
क्लास वन का कोई नहीं था, तो ये पहली एंट्री 100% फादर को जाएगी अगर फादर अलाइव, सारी एसेट फादर को जाएगी अगर फादर अलाइव। ये कब पॉसिबल है? जब उसका कोई वाइफ बच्चे नहीं थे, या वो अनमैरिड था और वो उसकी डेथ हो गई और फादर जिंदा है, मदर नहीं है। मदर होती है तो मदर को चला जाता, मदर नहीं है, फादर जिंदा है, तो 100% फादर को जाए। उसके बाद सपोज फादर नहीं है, अब देखिए किसको जाएगा, जरा ध्यान से सुनना, एंट्री देखना, सन्स डॉटर चिल्ड्रन, सन्स डॉटर सन, सन डॉटर डॉटर, सन डॉटर चिल्ड्रन एंड हिज ब्रदर्स एंड सिस्टर इन इक्वल रेशियो। प्लीज नोट, यहां पर एक एंट्री है, उस एंट्री में तीन लोग आ रहे हैं, सन्स डॉटर चिल्ड्रन, एक चाइल्ड, दो चाइल्ड, तीन चाइल्ड, पांच चाइल्ड, जो भी, सन डॉटर चिल्ड्रन एंड हिज ब्रदर, एक ब्रदर मोर देन वन, एंड हिज सिस्टर्स, इक्वल रेशियो में जाएगा। ये क्लास टू की, क्लास टू की सेकंड एंट्री है, सेकंड एंट्री। थर्ड एंट्री डॉटर्स ग्रैंडचिल्ड्रन, थर्ड एंट्री 100% डॉटर्स ग्रैंडचिल्ड्रन। अब फर्स्ट एंट्री का भी नहीं है, सेकंड एंट्री का भी नहीं है, थर्ड एंट्री भी नहीं है, फोर्थ एंट्री चिल्ड्रन ऑफ द सिबलिंग्स, प्लीज नोट, चिल्ड्रन ऑफ द सिबलिंग, दैट इज सन एंड डॉटर ऑफ द ब्रदर्स एंड सन एंड डॉटर ऑफ द सिस्टर, चिल्ड्रन ऑफ द सिबलिंग्स उनको जाएगा। सपोज वो भी नहीं है चौथी कैटेगरी का, फादर्स पेरेंट्स, फादर के मदर या फादर, उनको जाएगा। सर वो भी नहीं है, वो भी नहीं है, तो फिर स्टेप मदर एंड विडोज ऑफ द ब्रदर, विडोज ऑफ द ब्रदर, हस्बैंड ऑफ द सिस्टर नहीं, विडोज ऑफ द ब्रदर, ये एक एंट्री में आते हैं। स्टेप मदर, स्टेप मदर प्लीज, स्टेप वाइफ, उसकी जो वाइफ दूसरी आई वो यहां पर आती है, मेरे डेथ में वो स्टेप वाइफ एंड विडोज ऑफ द ब्रदर, इक्वल रेशियो। वो भी नहीं है तो सिबलिंग्स ऑफ द फादर, सिबलिंग्स ऑफ द फादर मतलब चाचा ताए और वो बुआ और वो, उसको जाए। वो भी नहीं है तो मदर पेरेंट्स, वो भी नहीं है मदर सिबलिंग्स। इसके आगे तो मत ही जाओ तो अच्छा है यार, कोई ना कोई तो होगा ही सर, कहां मैं एग्नेट और कॉग्नेट में जाने की कोशिश करूं, कोई जरूरत नहीं, कोई ना कोई तो होगा ही होगा, उनको जाएगा। ये फर्स्ट कैटेगरी, फर्स्ट ईयर लीगल ईयर, ये मेल हिंदू की अगर डेथ होती है तो मैंने आपको पूरा प्रोसीजर बता दिया। अगर आपने विल नहीं लिखी है, मैंने अभी तक विल नहीं लिखी है, लेकिन मेरे दो बेटियां हैं तो दोनों 100% बेटियों को जाएगा, 50-50 दोनों बेटियों को जाएगा, लिख देनी चाहिए, उनको तकलीफ कम होगी। अगर आपके पास प्रॉपर्टी इमूवेबल है तो थोड़ी तकलीफ कम होगी, अदरवाइज तकलीफ ज्यादा होती है। तो रवि जी को सुना रहा हूं कि याद रखें कि हमने इकट्ठे जाना है, लिख दीजिए तो अच्छा है। बार बार सुना रहा हूं, को मैं कई बार कह चुका हूं, लेकिन हम लोगों को टाइम ही नहीं मिलता, इसीलिए तो मैंने सक्सेशन एक्ट बता दिया आपको कि टाइम नहीं मिल रहा तो ये लॉ है, पहले सोच लेना। अब ए फीमेल हिंदू डाइज इंटेस्टेट, सुनिए, फीमेल हिंदू डाइज इंटेस्टेट, उसकी डेथ हो गई, अगर उसकी वो वाइफ, अगर वो जिंदा थी, सॉरी मैरिड थी, हर स्टेट देखिए उसका अब एब्सोल्यूट राइट है, फीमेल हिंदू का अब एब्सोल्यूट राइट है, जो भी उसको मिला बाय वे ऑफ गिफ्ट, बाय वे ऑफ विल, बाय वे ऑफ इनहेरिटेंस, बाय अपना जो उसने सेल्फ अक्वायर्ड किया, कुछ भी हो, इनहेरिटेंस भी तो उसके अपने ही है। अरे मुझे भी जो इनहेरिटेंस में मिला मेरा ही है, अगर भी, अगर विल से नहीं आया, विल से आया है या मेरे को सक्सेशन से आया। फीमेल हिंदू की एब्सोल्यूट राइट है, पहले एब्सोल्यूट राइट नहीं होता था। इफ शी वाज मैरिड एंड शी डाइड इंटेस्टेट विदाउट राइटिंग अ विल, हर स्टेट विल गो टू हर लीगल हेयर, पहली एंट्री नंबर में लीगल हेयर आते हैं हर चिल्ड्रन एंड हर हस्बैंड, हर चिल्ड्रन एंड हर हस्बैंड इन इक्वल रेशियो। अगर उसके दो बच्चे हैं, हस्बैंड है, तो वन थर्ड वन थर्ड वन थर्ड, मैं हस्बैंड एक से ज्यादा नहीं गिन सकता, क्योंकि ये
ये वो दरियो वो वाला काम नहीं है, महाभारत वाला काम नहीं है जब एक से ज्यादा हस्बैंड हो, हस्बैंड तो एक ही है। उधर है, हालांकि लीगली अलाउड नहीं है टू हैव मोर देन वन वाइफ, लेकिन वहां लिखा क्या है, अगर मोर देन वन वाइफ है तो उस केस में दोनों को एक ही मिलेगा, लड़ते रहे आपस में अगर एक से ज्यादा वाइफ है तो, लेकिन शेयर एक ही मिलेगा जो उनको मिलता है वाइफ को, एक शेयर, वो आपस में लड़ते रहे, कोई पुराने जमाने में थे मोर देन वन वाइफ तो एक ही मिलेगा। अब मैं वापस आ रहा हूं, डॉटर है उसकी वाइफ है, उसके हस्बैंड है, उसके चिल्ड्रन है, इक्वल रेशियो में मिलेगा, लेकिन रुकिए, भगवान ना करे अगर उसके चिल्ड्रन नहीं है, चिल्ड्रन नहीं है तो जो प्रॉपर्टी उसने अपने पेरेंट से इनहेरिट की थी, जो प्रॉपर्टी अपने पेरेंट्स से इनहेरिट की थी, दे विल गो बैक टू द पेरेंट्स और देयर देयर चिल्ड्रन सिबलिंग्स एंड चिल्ड्रन। मैं दोबारा बोल रहा हूं, ये लॉ ऑफ द लैंड है कि अगर उसके बच्चे हैं तो बच्चे और हस्बैंड को इक्वल रेशियो में मिलता है, अगर बच्चे नहीं हैं तो हस्बैंड को मिलता है, लेकिन रुकिए, अगर हस्बैंड को मिलेगा बच्चे नहीं हैं तो वॉट एवर प्रॉपर्टी शी हैड इनहेरिटेड फ्रॉम हर पेरेंट्स विल गो बैक टू द पेरेंट्स और द लीगल हेयर ऑफ द पेरेंट्स, विल गो बैक टू द पेरेंट्स और द लीगल हेयर ऑफ द पेरेंट्स। ये लॉ ऑफ द लैंड है, ये मैं आपको बता दू। अब आगे बढ़ते हैं, सपोज करिए भगवान ना करे हस्बैंड की भी डेथ हो चुकी है और बच्चे, प्री डिजीज चाइल्ड हो गया, सन था प्री डिजीज हो गया तो उसके चिल्ड्रन को मिलेगा, डॉटर था प्री डिजीज हो गई उसके चिल्ड्रन को मिलेगा, ए फीमेल डाइड शी हैड ए सन ही प्री डिजीजेस हिज चिल्ड्रन विल गेट इट। आज साथ में वीडियो, इफ ही हैज शी हैड ए डॉटर शी प्री डिजीजेस और मैरिड थी तो उसके चिल्ड्रन को मिलेगा, उसके चिल्ड्रन को, हस्बैंड को नहीं, उसके चिल्ड्रन को मिलेगा। लेकिन वो जो ग्रैंड चिल्ड्रन का नंबर आता है तभी आता है जब उसका सन प्री डिजीज हो जाए या डॉटर प्री डिजीज हो जाए, अगर वो मैरिड थे और प्री डिजीज हो जाए, मैरिड थे और प्री डिजीज, अगर वो मैरिड नहीं थे तो बात ही खत्म हो गई, फिर तो वैसे ही वो जो मेल वाला है, लेकिन मैरिड थे प्री डिजीज हो गए तो चिल्ड्रन को मिलेगा, मैरिड थे तो प्री डिजीज हो गए। डॉटर का भी यही पोजिशन है, ये कैटेगरी, ये एंट्री नंबर वन में, लेकिन ग्रैंड चिल्ड्रन तभी आएंगे पिक्चर में जब उसके पेरेंट्स की, उसके उसकी मदर की या उसके फादर की डेथ हो चुकी है, इसलिए मैंने आपको बोला। अब नीचे जा रहा हूं, लीगल हेयर ऑफ द हस्बैंड, क्या सेकंड कैटेगरी एंट्री में कौन है, लीगल हेयर ऑफ द हस्बैंड, अरे लीगल हेयर ऑफ द हस्बैंड तो उसके अपने बच्चे भी तो हैं, नो, वो तो है, वो तो क्लास वन में आ गए, फिर कौन आएगा, वो तो क्लास वन में आ गए लीगल हेयर ऑफ द हस्बैंड, अरे उसकी मदर आ सकती है, सास, लोग दूर दूर से भागते हैं लेकिन उसकी सास आ सकती है, अरे सास ना हो तो उसके और भी आ सकते हैं जो लीगल एयर हैं, क्लास टू के लीगल एयर भी आ सकते हैं, ये सेकंड कैटेगरी में। पहली में कौन है, पहली एंट्री में मैंने बोला हस्बैंड एंड चिल्ड्रन, सेकंड में लीगल एयर ऑफ द हस्बैंड, थर्ड में कौन आ रहा है, पेरेंट्स, मदर फादर, उसके बाद कौन आ रहा है, लीगल हेयर ऑफ द फादर, फिर उसके बाद कौन आ रहा है, मदर, लीगल हेयर ऑफ द मदर, ये फीमेल डेथ में होता है, लीगल हेयर ऑफ द पेरेंट, ये इंटेस्टेड डेथ है जब आपने विल नहीं लिखी, अगर विल लिखी है तो झगड़ा ही किस बात का है, फिर तो एज पर योर विश होगा, आप विल के हिसाब से होगा, अगर जिस आइटम की विल नहीं लिखी या विल लिखना भूल गए, क्योंकि टाइम ही नहीं है हमारे पास, हमारे पास टाइम होता कहाँ है, और अब तो जाना पड़ता है तो बिल्कुल ही टाइम नहीं है हमारे पास, तो हम इतने बिजी हैं, सारा दिन टीवी देखते हैं, थक जाते हैं, कहते हैं ओ आज तो बहुत थक गया टीवी देख देख कर, सर टाइम निकालना पड़ेगा अगर विल को रजिस्टर कराना है, तो विल नहीं रजिस्टर कराई तो मैंने ये बता दिया, ये तो था सक्सेशन उसका जो मेरी प्रॉपर्टी का। अब मैं हिंदू अनडिवाइडेड फैमिली में आ रहा हूं और उसके लिए कोई विल का चक्कर नहीं है, विल तो मैं अपने शेयर की कर सकता हूं, अपने बच्चों के शेयर की नहीं कर सकता इन हिंदू अनडिवाइडेड फैमिली, इसलिए जरा ध्यान से सुनना, सेक्शन 6 ऑफ द हिंदू अनडिवाइडेड फैमिली, ध्यान से सुनना,
कईयों को तकलीफ होगी, पेट में दर्द भी हो जाएगा, ये क्या लॉ बना दिया है? ऑन और आफ्टर 9/9/2005, जरा ध्यान से सुनना, सेक्शन 6(1) करने जा रहा हूं। ऑन और आफ्टर 9/9/2005, डॉटर ऑफ ए को पार्सनर शेल बाई बर्थ हैव ए सेम राइट एज दैट ऑफ सन। प्लीज नोट द वर्ड, मैंने डॉटर ऑफ ए फादर नहीं कहा है, अभी इसको एक्सप्लेन करूंगा। डॉटर ऑफ ए को पार्सनर ऑन और आफ्टर 9/9/2005, मैं HUF की बात कर रहा हूं, हिंदू अनडिवाइडेड फैमिली की बात कर रहा हूं, इंडिविजुअल की बात मैं कर चुका हूं सेक्शन 8 से लेकर 13 और 14 से 16, ये मैं कर रहा हूं सेक्शन 6 हिंदू अनडिवाइडेड फैमिली, हिंदू सेक्शन 8 का सेक्शन 6, हिंदू सेक्शन 8 का सेक्शन 6 रिलेटिंग टू हिंदू अनडिवाइडेड फैमिली। मेरी हिंदू अनडिवाइडेड फैमिली है तो सपोज लोड कर लेना, डॉटर ऑफ द को पार्सनर हैज द by birth shall have the same right as that of his son, and daughter of a co-parsoner shall have a right in the co-parsonary property, shall have a right in the same property as if she had been a son, as if she had been a son, and daughter of a co-parsoner, third layer, will have the same liability, shall be subject to the same liabilities which the son would have got it. So main ye kar raha hu, अगर HUF है और उसका पहले हम तो कहते थे बेटे के साथ HUF होती है, जमाने चले गए, 9/9/2005 के बाद HUF डॉटर का भी उतना हक है जितना बेटे का हक है, HUF की बात कर रहा हूं। अरे वो सेल्फ अक्वायर्ड में तो बेटी का तो शुरू से ही है, 1956 से ही है, मैं तो HUF की बात कर रहा हूं। 2005 से पहले डॉटर का HUF में कोई राइट नहीं था 2005, लेकिन रुकिए रुकिए, जजमेंट भी बताऊंगा और सब कुछ बताऊंगा। प्रकाश अदर्स वर्सेस फूलबती एंड अदर्स, उसने कह दिया दो कंडीशन जरूरी हैं, ये सुप्रीम कोर्ट की जजमेंट है, प्रकाश एंड अदर्स वर्सेस फूलबती और अदर्स, सुप्रीम कोर्ट की जजमेंट है, प्रकाश वर्सेस फूलबती, फ्लावर फ्लावर फूलबती एंड अदर्स, उस जजमेंट में लिखा है 9/9/2005 को अगर फादर जिंदा है और डॉटर भी जिंदा थी तो उस केस में डॉटर का पूरा हक है, चाहे वो अगर वो पहले की पैदा हुई, कोई फर्क नहीं पड़ता। 9/9/2005 में फादर अगर जिंदा है और फादर की HUF है, HUF की बात कर रहा हूं, फादर की HUF है और फादर जिंदा था 9/9/2005 को और बेटी भी जिंदा थी या बेटी पैदा हुई आफ्टर 9/9/2005, उसका पूरा हक है। लेकिन 9/9/2005 से पहले अगर फादर की डेथ हो चुकी है तो HUF में बेटी का कोई हक नहीं है, अगर फादर की HUF थी तो बेटी का हक नहीं है, या बेटी की डेथ 9/9/2005 से पहले हो चुकी है और फादर की HUF है तो बेटी के बच्चों का कोई हक नहीं है, नो नो नो, बेटी का तो बेटी का हक था ही नहीं 9/9/2005। अगर 9/9/2005 को 2005 को द डॉटर वॉज अलाइव, father was alive and father had HUF, daughter whether married or unmarried does not make a difference, 2005 ke baad beti paida hui does not make a difference, beti shaadi shuda hai, beti unmarried hai, no difference, married before 2005 hai, married after 2005 hai, koi fark nahi padta hai, lekin agar HUF 9/9/2005 ko thi father ki aur uske baad बेटी पैदा हुई या बेटी पहले की है, शादी या नॉट शादी, उसका पूरा हक है इन दी HUF और फादर, लाइक द सन, लाइक हिज, लाइक हर ब्रदर, इक्वल राइट लाइक हर ब्रदर। अब जरा ध्यान से सुनना, मेरी अगर HUF है तो मेरी HUF, एक होता है मेंबर ऑफ द HUF, एक होता है को पार्सनर ऑफ द HUF। देखिए को पार्सनर होता है जो पार्टीशन करा सकता है HUF, जिसके पास राइट है पार्टीशन कराने का, वो शेयर ले सकता है और मेंबर का शेयर नहीं होता, शी गेट्स द बेनिफिट ऑफ द HUF, मेंबर बनके उसको उसकी प्रिविलेजेस मिलती हैं, लेकिन उसका शेयर नहीं होता। हाँ एक का है, वो वाइफ का, जिसकी HUF है, जो जिसने बनाई HUF उसकी वाइफ का हक होता है। वो क्या होता है कि वो हालांकि मेंबर है, वाइफ इज नेवर ए को पार्सनर, शी इज ए मेंबर,
But whenever there is a partition, the wife of the, I will not use the word karta, the wife of the person who made that HUF. मैं बार बार बोल रहा हूं जिसने HUF अपनी जिसकी थी उसकी वाइफ का हक है. ऐसा नहीं हो सकता मेरे फादर की HUF हो तो मेरी वाइफ का हक है. जी नहीं, मैं कर्ता बन गया फादर की HUF का. सपोज फादर की डेथ के बाद मेरी वाइफ का हक नहीं. नो, मेरी मदर का हक था. मदर का जिसकी HUF बनी हुई है, क्योंकि मेरे फादर की HUF भी हो सकती है, मेरी अपनी HUF भी हो सकती है, मेरे बच्चे की HUF भी हो सकती है. तो पहले ये बता दूं, वाइफ ऑफ कर्ता वर्ड यूज करते हैं लोग, लेकिन वाइफ ऑफ कर्ता नहीं है, वाइफ ऑफ दैट पर्सन हु मेड दैट HUF, जिसकी HUF है उसकी वाइफ, या मेरी मदर, मेरी मदर, मदर ऑफ द चिल्ड्रन ऑफ दैट जिसने HUF बनाई उसका है, बाद में बताऊंगा. सो को पार्सनर कौन कौन होते हैं, मेरी तरफ लेफ्ट साइड में देखना, लेफ्ट साइड में देखना, मेरी फादर की HUF है. आई वॉज द मेंबर ऑफ माई फादर बाई बर्थ, मैं बाई बर्थ को पार्सनर बन जाऊं. मेरे पहले मेरा बड़ा भाई पैदा हुआ था, उसके साथ उन्होंने HUF बनाई होगी. मेरा दूसरा भाई पैदा हुआ सेकंड वाला, उसकी भी HUF वो उसी में होगा. और मैं थर्ड पैदा हुआ, बाई बर्थ आई हैव ए राइट इन दैट HUF, कोई मुझे निकाल नहीं सकता. ये नहीं कह सकता कि फादर ने मेरे ब्रदर के साथ एक HUF बना ली, फादर ने दूसरे ब्रदर के साथ बना ली, तीसरे के साथ बना ली, ऐसा कोई सिस्टम नहीं. फादर चाइल्ड बाय बर्थ, चाइल्ड बाय बर्थ विल बिकम द मेंबर, शी विल हैव द चाइल्ड विल हैव द सेम राइट, सेम राइट, उसका इक्वल राइट होगा बाय बर्थ. प्लीज देखना, चाइल्ड में दोनों आ गए, 9/9/2005 के बाद दोनों आ गए. लेफ्ट साइड में सन रख रहा हूं, राइट साइड में डॉटर रख रहा हूं. राइट साइड को बाद में बात करूंगा, मैं लेफ्ट साइड की बात कर रहा हूं. फादर की HUF है, उसका बेटा बाई बर्थ वो को पार्सनर है. बेटे का बेटा और बेटी की बेटी, 9/9/2005 के बाद बेटी भी आ गई. बेटे का बेटा एंड बेटी, बेटे का बेटी 9/9/2005 बाई बर्थ को पार्सनर माने जाए, दादा की बाई बर्थ को पार्सनर माने. बेटी का बेटे का बेटी का नंबर कब आया, 9/9/2005 में. 9/9/2005 से बेटे का बेटा ही होता था, बेटे का बेटे, क्योंकि लिखा है डॉटर ऑफ ए को पार्सनर, क्योंकि बेटा भी तो को पार्सनर था. तो डॉटर ऑफ ए को पार्सनर बाय बर्थ विल हैव द सेम राइट एज दैट ऑफ द सन, एंड शी विल हैव द सेम राइट एज इफ ही वाज अ सन. तो मैंने बोला मेरा बेटा, बहन को मैंने अलग कर दिया, उसको बेटी को अलग कर दिया, मेरे फादर की HUF उनका बेटा, बेटे का बेटा प्लस उसकी बेटी, बेटे की बेटी 9/9/2005 के बाद, फिर उस बेटे का फिर बेटा और उसकी बेटी, चार जनरेशन तक वो को पार्सनर माने जाते, फादर सन ग्रैंडसन ग्रेट ग्रैंडसन. अब ग्रैंडसन के साथ मैंने उसकी सिस्टर भी कर दी, ग्रेट ग्रैंडसन के साथ उसकी सिस्टर भी कर दी, क्योंकि फादर ऑफ ए को वो है डॉटर ऑफ ए को पार्सनर. मैं दोबारा बता रहा हूं, मेरे फादर की HUF में कौन कौन बाय बर्थ आएंगे, बाय बर्थ मेरे फादर ने बनाई, फादर सन, हम लोग सन हैं, सन, उसके बाद ग्रैंड सन, और ग्रैंड सन के साथ 9/9/2005 उसकी बहन भी, ग्रेट ग्रैंड सन और उसकी बहन भी, ये चार जनरेशन को पार्सनर, ये बाय बर्थ को पार्सनर हैं. इनका राइट बाय बर्थ आ जाता है, कोई इनको निकाल नहीं सकता, बाय बर्थ है ये, बाई बर्थ है. एंड दे कैन आस्क फॉर पार्टीशन, दे कैन आस्क फॉर पार्टीशन, कभी भी खड़े होकर कह सकते हैं पार्टीशन चाहिए. लेकिन रुकिए, जो पांचवी जनरेशन है वो मेंबर तो होती है लेकिन को पार्सनर नहीं. फादर सन ग्रैंडसन ग्रेट ग्रैंडसन, मैंने सिस्टर साथ में ले ली, अब नीचे ग्रेट ग्रेट ग्रैंडसन, नो नो, वो मेंबर है, वो पार्टीशन नहीं करा सकता. और प्लीज, अगर नंबर दो की डेथ हो जाए, नंबर वन अभी जिंदा है, तो नंबर पांच नंबर चार नहीं बनेगा. नंबर थ्री की डेथ हो जाए, नंबर पांच नंबर एक जिंदा है तो नहीं बनेगा. नंबर चार की डेथ हो जाए, नंबर पांच का चार नंबर नहीं आएगा. जब तक नंबर वन नहीं टपकेगा, नंबर पांच नंबर चार नहीं बनेगा. एक चीज और बता दूं, HUF कभी मरती नहीं है, HUF नेवर डाइज, क्योंकि आर्टिफिशियल पर्सन है.
karta dies, if karta dies, long live the karta. Crown, crown dies. Long live the crown. If the king dies, long live the king. तो long live क्या कोई और king बन जाता है. If the karta, जिसकी अपनी HUFT में उसको ले रहा हूं, जिसने बनाई, उसकी death हो जाए, long live the karta. कौन बनेगा करता? Eldest child. आपके मुंह से निकला होगा son. अब जवाब मत देना, बगैर की बातें मत करना. 9/9/2005 के बाद एल्डेस्ट चाइल्ड आ गया. एल्डेस्ट चाइल्ड, ये जजमेंट आ चुकी है. एल्डेस्ट दिल्ली हाई कोर्ट की जजमेंट है, सुजाता शर्मा वर्सेस मनु गुप्ता. अरे ध्यान से सुनना, ये क्या जजमेंट है. एक डीआर गुप्ता की HUFT थी. डीआर गुप्ता की HUFT थी. डीआर गुप्ता हैड 5 सन्स. डीआर गुप्ता की डेथ हो गई. द एल्डेस्ट सन केएम गुप्ता, एल्डेस्ट सन था उस वक्त, डॉटर नहीं थी उसकी. Eldest son became the karta of that HUF of her, his father. अब gradually चारों son की, दूसरे son की भी death हो गई, जो चार भाई थे. और पांचवा डीआर केएम गुप्ता की भी death, केएम गुप्ता की भी death हो गई. केएम गुप्ता के चार ब्रदर थे, उनकी भी death हो गई. लेकिन ग्रैंड फादर की death थी उनके, डीआर गुप्ता की. अब केएम गुप्ता की बेटी थी सुजाता शर्मा, उधर से दूसरे भाई का बेटा था. तो अब सवाल आया, करता कौन बनेगा. अब बेटी बड़ी थी और जो कजन था, जो उसका भाई का बेटा था, वो छोटा था. लॉ ने कहा डॉटर ऑफ ए को पार्सनर विल बी ए करता ऑफ दैट HUFT, हु इज द एल्डेस्ट चाइल्ड. वो एल्डेस्ट चाइल्ड को बनाया सुजाता शर्मा. चाहे वो मैरिड हो या अनमैरिड हो, कोई फर्क नहीं, मैरिड हो या अनमैरिड हो, ये लॉ है. सुजाता शर्मा वर्सेस मनु गुप्ता. अरे मैं तो डॉटर की बात कर रहा हूं, मेरी बेटी तो डॉक्टर पाल बनी सकती है. मैं तो बेटे की बात कर रहा हूं यार. बेटे की बेटी को पार्सनर बन गई, वो करता बन गई. दूसरे भाई की बेटी नहीं, बेटा नहीं बना. दूसरे भाई का बेटा छोटा था और भाई की, और ये जो बेटा था उसकी छोटी, तो को पार्सनर बन सकती है. मैं तो उसकी बात कर रहा हूं, मेरी बेटी तो को पार्सनर बन ही सकती है, उसमें तो कोई दिक्कत ही नहीं है. एल्डेस्ट चाइल्ड, एल्डेस्ट चाइल्ड को पार्सनर होता है. मैं आपको बता दूं, मेरी तो दोनों बेटियां ही हैं, मेरी तो दोनों बेटियां ही हैं, तो एल्डेस्ट चाइल्ड मेरी बेटी को पार्सनर होगी, मेरी HUFT कंटिन्यू करेगी. मैं आपको क्या बताऊं, पुराना सीक्रेट खोल रहा हूं. 2005 से पहले, बड़ी पुरानी बात है, मेरे फादर की डेथ हुई और 78 से पहले आप पार्शल पार्टीशन भी कर सकते थे, और 78 से पहले तो आप स्मॉलर HUF भी बना सकते थे इनकम टैक्स में. तो हमने अपनी अपनी HUF बना ली, भाइयों ने, ब्रदर ने भी, मैंने भी, अर्प ने भी, HUF बन गई. अब HUF बन गई, मेरी तो बेटी थी जब वो HUF बनी. अब जब HUF बनी मेरी बेटी थी, 78 से पहले की बात, मेरी बेटी थी. अब मुझे क्या पता था, मुझे लॉ आता नहीं था तब, किसी को भी नहीं आता वैसे तो HUF. मैंने HUF बना ली और असेसमेंट कराता रहा और करते रहा, होती रही असेसमेंट, कोई किसी ने कुछ खा ही नहीं, बेटी के साथ HUF चलती रही. ये 2005 जब आया तब मुझे पता लगा कि डॉटर तो मैं थी नहीं, HUF होती नहीं है, वो तो होती नहीं है मेंबर उसकी. अब मैं क्या करूं, मैं फिर भी चुप रहा, 6-7 साल चुप रहा. और उसके बाद मैंने अपनी असेसमेंट कराता रहा और अब मैंने लोगों को शोर मचा बजा के कहा है कि डॉटर मेरी HUF है, क्योंकि मेरी HUF में डॉटर मेरी को पार्सनर हो सकती है. सो व्हाट इज द डिफिकल्टी इन दैट, क्योंकि डॉटर हैज ए सेम राइट एज दैट ऑफ सन इन माई HUF. लेकिन 9/9/2005 के बाद, अरे भैया डॉटर मेरी HUF की कर्ता बन सकती है लेकिन अपने हस्बैंड की HUF की कर्ता नहीं बनती, वो नहीं बन सकती, वहां मेंबर है. शी कांट बी ए कर्ता ऑफ हस्बैंड HUF, बट शी विल बी ए कर्ता ऑफ माई HUF. और एक और बात सुनिए, मैंने राइट साइड बताया था डॉटर HUF की मेंबर, बोला था ना डॉटर इज HUF, लेकिन डॉटर के बच्चे नाना की HUF में नहीं होते, क्योंकि डॉटर के चिल्ड्रन विल बिकम को पार्सनर ऑफ देयर फादर HUF. उसके फादर की तो HUF होगी ना, वहां की HUF के मेंबर. जो मेरे डॉटर के बच्चे हैं, मेरे डॉटर के दो डॉटर हैं, दोनों के दो बच्चे हैं, वो अपने फादर की HUF के मेंबर होंगे, मेरी HUF के नहीं होंगे. दे कांट आस्क फॉर पार्टीशन. मेरी HUF का पार्टीशन मेरे नाती डॉटर के बच्चे नहीं करा सकते. लेकिन जब भी पार्टीशन होगा, अगर डॉटर अलाइव नहीं है किसी की, तो उसके बच्चों को मिलेगा. लेकिन दे कांट आस्क फॉर पार्टीशन.
नाना की प्रॉपर्टी एचयूएफ का पार्टीशन बेटी के बच्चे नहीं करा सकते क्योंकि वो बाई बर्थ नहीं बनते। पोता करा सकता है, पोते का बेटा करा सकता है, लेकिन पोता पोते की बहन करा सकती है, लेकिन डॉटर के बच्चे नहीं करा सकते। हाँ, जब भी मेरा पार्टीशन होगा तो डॉटर के बच्चों को शेयर मिल जाएगा। अगर डॉटर अलाइव नहीं है तो डॉटर के बच्चों को शेयर मिलेगा, लेकिन वो पार्टीशन नहीं करा सकती। ये आपको बता दें, वाइफ भी पार्टीशन नहीं करा सकती, वाइफ पार्टीशन नहीं करा सकती, लेकिन जब भी पार्टीशन होगा वाइफ को शेयर मिलेगा। मुझसे पूछते एचयूएफ बनती कैसे है, अब जरा ध्यान से सुनना। एचयूएफ इज क्रिएटेड बाय लॉ, इट इज नॉट एक्ट ऑफ पार्टी। ये एक्ट ऑफ पार्टी से नहीं होती है, क्रिएटेड बाय लॉ। पार्टनरशिप तो एक्ट ऑफ पार्टी से बनती है, दो मिल जाए तो पार्टनरशिप हो गई, कंपनी बन गई, शेयर होल्डर हो गए। एचयूएफ ऐसे नहीं बनती। एचयूएफ, अब जरा हिंदू लॉ में सुनना, इनकम टैक्स में अलग बोलूंगा। द डे यू गेट मैरिड अंडर हिंदू लॉ, विच इज नॉट ए कोडिफाइड लॉ, यू आर इट इज हिंदू अनडिवाइडेड फैमिली। इनकम टैक्स का तो होगा, मुझे क्या लेना देना यार, होगी तुम्हारी एचयूएफ, इनकम टैक्स तब आओगे जब इनकम टैक्स देना होगा। यहाँ कोई कोपड़ा वो कहता है एचयूएफ जिस दिन आपकी शादी होगी एचयूएफ हो, लेकिन फिर भी एचयूएफ क्या करेगी जब तक उसका कॉर्पस नहीं होगा। अरे कॉर्पस भी तो चाहिए, पैसे भी तो चाहिए, खाली एचयूएफ बन गए भैया बीबी की खुश हो लो, अरे खुश क्या होना है, उसमें क्या है? जब तक पैसा नहीं है उसमें, कॉर्पस नहीं है, कैपिटल फंड नहीं है, तो एचयूएफ क्या करेगी? ये कॉर्पस कहां से आएगा? मैं बताता हूं। पर इनकम टैक्स में एक और प्रॉब्लम है, वो कहते हैं हम इस तरह एचयूएफ नहीं। देखिए यो पहले तो दो भाइयों में एचयूएफ नहीं हो सकती, ना दो भाइयों में नहीं हो सकती। हाँ, ऑलरेडी फादर की एचयूएफ थी, दो भाई उस एचयूएफ में कंटिन्यू करते हैं, तीन है तो तीनों कंटिन्यू करेंगे, लेकिन अपनी एचयूएफ नहीं बना सकते दो भाई मिलकर, नहीं बना। हस्बैंड वाइफ होते हैं लेकिन वो इनकम टैक्स में नहीं रिकॉग्नाइज करते, इनकम टैक्स कहते हैं ऐसे बनती है एचयूएफ। मेरा इशारा देखना, लीनियर डिसेंडेंट होना जरूरी है, कम से कम दो को पार्टनर होने जरूरी है। वाइफ को पार्टनर नहीं होती तो फायदा क्या हुआ? दो को पार्टनर नहीं है तो एचयूएफ किस बात की हुई? वाइफ तो मेंबर है, को पार्टनर नहीं है। इनकम टैक्स कहता है दो दो, एक लीनियर डिसेंडेंट, डिसेंडेंट का मतलब बेटा या 2005 के बाद बेटी, मेरी तो पहले से बनी थी वो तो छोड़ दो ना, 2005 के बाद बेटी लीनियर डिसेंडेंट है तब आपकी एचयूएफ। जिस दिन आपका बच्चा पैदा हो गया आप एचयूएफ को क्रिएट कर लीजिए इनकम टैक्स की। कहते क्रिएट क्या, ऑलरेडी है, मेरे से लैंग्वेज गलत मत सुनना, ऑलरेडी है बच्चा पैदा होते ही, लेकिन रुकिए कॉर्पस कहां से लाएंगे? मैंने अभी बोला अगर मेरी डेथ के बाद मेरी प्रॉपर्टी तो इंडिविजुअल में जाएगी, वो तो इंडिविजुअल शेयर जाएगा, नॉट एज एचयूएफ। वो जमाना चला गया है, नॉट एज एचयूएफ। 56 से पहले वो एचयूएफ में जाती थी, एंसेस्ट्रल प्रॉपर्टी मानी जाती थी, 56 के बाद ऐसा नहीं है। सो व्हाट विल हैपन इफ ये क्या होगा अगर एचयूएफ नहीं बनेगी, कहां से बनेगी? दो ही तरीके हैं एचयूएफ बनाने के, एक होता है बाई विल, एनीबडी कैन मेक ए विल गिविंग द प्रॉपर्टी टू द एचयूएफ ऑफ सच एंड सच पर्सन। पहले बता दूं एचयूएफ हमेशा मेल की होती है, फीमेल की एचयूएफ नहीं होती। एचयूएफ हमेशा मेल की होती है, मेल के साथ लीनियर डिसेंडेंट। लेकिन रुकिए, विल कौन विल करे? एनीबडी कैन विल, एनीबडी कैन विल। फादर कैन मेक ए विल दैट आफ्टर हिज डेथ सच एंड सच प्रॉपर्टी विल गो टू द एचयूएफ ऑफ सच एंड सच सन। अलग अलग भी बता सकता है, तीनों सन की अलग अलग एचयूएफ क्रिएट कर सकता है बाई विल। विल से विल तो आप भी कर सकते हैं, रवि जी कर सकते हैं मेरे लिए विल कि मेरे मरने के बाद कोई भी कि ये इसकी एचयूएफ को जाए। एचयूएफ तो कोई भी विल में बना सकता है, कोई भी है। मैं भी कर सकता हूँ विल कि मैं कहता हूँ शिवम ये इनका बेटा है अरुण आहूजा का, मैं कहूंगा दिस विल गो टू आफ्टर माई डेथ दिस विल गो टू एचयूएफ ऑफ शिवम एंड शिवम। अरे शिवम तो अभी शादीशुदा ही नहीं है, लेकिन जब शादी होगा तो उसमें एचयूएफ में बन जाएगी ऑटोमेटिकली, अभी तो वो इंडिविजुअल असेसमेंट में रहे, लेकिन शिवम के नाम भी मैं विल तो कोई भी कर सकता है क्योंकि इनकम टैक्स में सेक्शन 56-210 में विल इज नॉट ए कोई गिफ्ट नहीं मानी जाती, विल में कोई टैक्स नहीं लगता 56-210 में, और कैपिटल गेन में भी विल इज नॉट ए ट्रांसफर। तो इसलिए चिंता करने की जरूरत नहीं है, विल से एचयूएफ बना लीजिए। विल कौन करे? मदर कर दे, फादर कर दे, भाई कर दे, कोई कर दे विल, और विल कर दे कि मेरे डेथ के, विल तो एग्जीक्यूट तो डेथ के बाद ही होगी, पहले डेथ से पहले थोड़ी विल एग्जीक्यूट हो, डेथ के बाद उसमें रिसाइटल होना चाहिए दैट आफ्टर माय डेथ
such and such property or such and such amount will go to the HUF of such and such person. तो आपको कॉर्पस मिल गया. दूसरा तरीका मैं बताया करता हूं, एक गिफ्ट ले लीजिए 251,000 की किसी से भी. देखिए दूसरा तरीका है मेंबर से गिफ्ट ले लीजिए, लेकिन वो पहले बताते मेंबर से गिफ्ट लेने का फायदा नहीं है. हालांकि मेंबर से गिफ्ट लो तो वो टैक्सेबल नहीं होती, लेकिन वो क्लबिंग हो जाती है. उस गिफ्ट से जो इनकम आती है वो क्लब हो जाती है. सेक्शन 64 सबसेक्शन 2 इनकम टैक्स एक्ट का कहता है कि मैं भी अपनी एचयूएफ को गिफ्ट दे सकता हूं. मैं दे सकता हूं. इफ सेल्फ अक्वायर्ड प्रॉपर्टी इज गिवन टू द एचयूएफ टू माय एचयूएफ और इट इज कन्वर्टेड इनटू द एचयूएफ और ट्रीटेड एज ए हॉटस्पॉट ऑफ द एचयूएफ देन द इनकम फ्रॉम दैट एसेट व्हिच आई हैव ट्रांसफर्ड टू द एचयूएफ विदाउट कंसीडरेशन शैल बी डीम्ड टू बी द इनकम ऑफ द ट्रांसफरर. वो ट्रांसफरर की इनकम मानी जाती है. लेकिन उसमें भी कई बार फायदा होता है. सपोज कोई मुझे, मैं अपने एचयूएफ को गिफ्ट दे देता हूं 1 करोड़ रुपए दे दिया. वो 1 करोड़ रुपए मैं लगा देता हूं टैक्स फ्री बॉन्ड में और वो इसकी इनकम आती है लेट्स से 5.5%. वो 5.5 लाख रुपए इनकम आएगी एचयूएफ को, लेकिन क्योंकि वो एग्जेम्प्ट है तो क्लबिंग में भी तो एग्जेम्प्ट होगी, तो मेरे में क्लब ही नहीं होगी. लेकिन जो 5.5 लाख रुपया एचयूएफ के पास है उससे जो फर्दर इनकम आएगी वो एचयूएफ की मानी जाएगी, वो हमारी नहीं मानी जाएगी. एचयूएफ की इनकम इज टैक्सेबल. इनकम ऑन इनकम इज नॉट टैक्सेबल इन द हैंड्स ऑफ द ट्रांसफरर. जो 5.5 लाख आया वो मेरी इनकम में जुड़ना चाहिए था, लेकिन क्योंकि एग्जेम्प्ट था तो मेरी इनकम में भी एग्जेम्प्ट होगा. लेकिन जो 5.5 लाख से आगे इनकम कमाई या उससे आगे बिजनेस किया उस केस में वो इनकम क्लब नहीं होगी, वो एचयूएफ की मानी जाएगी. तीसरा तरीका है अरुण जी से मुझसे गिफ्ट ले लेता हूं 251,000 रुपए का अपनी एचयूएफ के नाम पर, क्योंकि गिफ्ट लिया है तो 56(2)(10) में कहता है ये तो टैक्सेबल है इनकम फ्रॉम अदर सोर्सेज, कर लो टैक्स. 2.5 लाख तो माफ है, 2.5 लाख माफ करोगे पहले साल. 1,000 पर 52 रुपए टैक्स बनेंगे, 5% 50 रुपीज, 4% उसके ऊपर हेल्थ एंड एजुकेशन से 52 रुपए, 52 रुपए टैक्स दीजिए, रिटर्न भर दीजिए, डिपार्टमेंट भी खुश और आप भी खुश. आपकी एचयूएफ तैयार हो गई 251,000 से 52 रुपए में. लेकिन प्लीज गिफ्ट जेन्युइन होनी चाहिए. हमारे यहाँ गिफ्ट दी नहीं जाती है, ली जाती है, ये दिक्कत है. कोई किसी को गिफ्ट नहीं देता, भाई भाई को नहीं देता, भाई बहन को नहीं देता, लेकिन हाँ यार तो रोज गिफ्ट ली जाती, यहाँ तो लिए ही जाती है. रवि जी गिफ्ट लेते रहते हैं, पता नहीं लेते नहीं लेते मुझे नहीं पता, लेकिन गिफ्ट तो ली जाती हमारी कंट्री में, गिफ्ट ली जाती. बट जेन्युइन होनी चाहिए सर, जेन्युइन. अगर जिल जेन्युइन नहीं हुई तो 115BBE में आपको 78% टैक्स लग जाएगा उसके ऊपर, 78%, और एग्जेम्पशन भी नहीं मिलेगी. बता दूं गिफ्ट जेन्युइन होनी चाहिए. आप कहेंगे जेन्युइन क्या है, अरे उसका पेड इनकम टैक्स पेड से होनी चाहिए, जेन्युइन सोर्स से होनी चाहिए, वो प्रूफ देगा बैंक. और गिफ्ट हमेशा बाई चेक लेना तो अच्छा है. वैसे तो आप 2 लाख तक गिफ्ट कैश में भी ले सकते हैं पर डे, क्योंकि लॉ कहता है 269ST में 2 से ज्यादा आप एक दिन में नहीं रिसीव कर सकते कैश में. लेकिन अच्छा हमेशा अकाउंट पे ही चेक, अकाउंट पे ही ड्राफ्ट से गिफ्ट ले सकते हैं एचयूएफ के नाम पर. लिखवाना पड़ेगा, रिसाइटल शुड बी देयर इन द गिफ्ट दैट आई सच एंड सच सन ऑफ सच एंड सच एज सच एंड सच रेजिडेंट ऑफ सच एंड सच प्लेस हियर बाय गिव अ गिफ्ट ऑफ रुपीज इतना टू एचयूएफ ऑफ सच एंड सच पर्सन. रिसाइटल एचयूएफ का होना है, नाम का नहीं, एचयूएफ ऑफ सच एंड सच पर्सन. उसमें रिसाइटल होना चाहिए कि मैं उसके एचयूएफ के लिए दे रहा हूं. और गिफ्ट आप दे सकते हैं और गिफ्ट देकर उसकी एचयूएफ क्रिएट कर सकते हैं. वैसे तो 2.5 लाख से कम भी होता है, लेकिन इनकम टैक्स को क्या पता लगेगा, इसलिए बेटर ये है 2.5 लाख से ऊपर लीजिए. अरे आप तो 4 लाख भी ले लीजिए, ATC का 1.5 लाख का बेनिफिट ले लीजिए, क्या मना करता है. आप तो वो भी कर सकते हैं, आप हर साल भी ले सकते हैं. 50,000 से ऊपर गिफ्ट लेंगे तो आपको पता है वो टैक्सेबल होती है, ये सोच के चल आप गिफ्ट से भी एचयूएफ बना सकते हैं. तो एचयूएफ बनाइए. कोई कहता है जी एचयूएफ का फायदा क्या है, सर बहुत फायदा है. आप बना रहे हैं, बनाई नहीं है, ऑटोमेटिक बनती है, सिर्फ पैसा ले रहे हैं, क्या फायदा है. अगर आप देखिए एक सेपरेट एसएससी है तो जो फर्स्ट 2,50,000 पे अगर आप अपनी इनकम में जोड़ते हो सकता है 30% टैक्स लगता,
लेकिन एच यू एम में तो एग्जेम्प्ट हो जाएगा 2,50,000 एग्जेम्प्ट, कोई टैक्स नहीं लगा तो 75,000 बच गया। नेक्स्ट 2,50,000 पे 5% टैक्स लगता है एच यू एफ को, तो अगर मेरी इनकम में आता तो हो सकता 30% लगता, तो 25% बचाया, 62,500 हो गया। अगर मैं पुराने लॉ में जाऊं, अब तो नई स्कीम भी आ गई ना, न्यू रिजीम, पुराने लॉ में जाऊं तो 5,00,000 के ऊपर 20% टैक्स है। अरे 20 है तो भी 10% बचाया, और 10% बच गया तो 5,00,000 पे 50,000 बच गया, तो मेरा 1,87,500 टैक्स बच जाता है अगर 10,00,000 की इनकम अगर एच यू एफ में। 1,87,500 नहीं है, 4% हेल्थ एंड एजुकेशन टैक्स भी बचता है भैया, वो भी तो गिन लो, 4% हेल्थ एंड एजुकेशन टैक्स ये बचता है अगर मैं ओल्ड रिजीम में हूं। अगर न्यू रिजीम में हूं, 15,00,000 तक अगर एच यू एफ की इनकम है, 15,00,000 तक, तो 2,52,500 टैक्स बचता है। 2,62,500 प्लस 4% ये टैक्स बनता है अगर एच यू एफ में इनकम है। लेकिन ये मत पूछना इनकम कमाई कैसे जाए, क्योंकि इनकम कमाने के लिए तो आपके पास कॉर्पस होना चाहिए या बिजनेस कर सकते हैं, क्योंकि लोगों को बोगस इनकम दिखाने की बड़ी आदत है। मैं वो कहता हूं ऐसा मत कर, आजकल जमाना नहीं, आप एचयूएफ में बिजनेस कर सकते हैं, लेकिन फंड किसके होने चाहिए, एचयूएफ के फंड होने चाहिए, फंड एचयूएफ के होने चाहिए, आपके नहीं, एचयूएफ के फंड। बिजनेस कर सकते हैं, प्रोफेशन नहीं कर सकते, प्रोफेशन एचयूएफ में नहीं होता, क्योंकि प्रोफेशन तो इंडिविजुअल करता है या पार्टनर्स कर सकते हैं, एक फर्म ऑफ पार्टनर, प्रोफेशन नहीं कर सकते। आप बिजनेस कर सकते हैं, करिए बिजनेस एचयूएफ में, नोबडी स्टॉप्स यू। बट एक बार प्रॉब्लम आती है, शेयर का बिजनेस करते हैं तो वो जरा स्पेकुलेटिव माना, स्पेकुलेटिव एक्ट पर नहीं इनकम टैक्स, वैसे माना जाता है कि कम बढ़ती हो जाएगा, तो माइनर कैन ऑब्जेक्ट कि आपने मेरा डेट्रीमेंटल कर दिया अगर माइनर उसमें है। लेकिन मैं ये बता दूं, एच यू एफ 31 मार्च वाली कमीशन नहीं ले सकता, बड़े हल्के से बोला है, 31 मार्च वाली कमीशन नहीं ले सकता। कमीशन की जो एंट्रियां लेते हैं ये फंस जाएंगे, मैं बार बार बोल रहा हूँ, एच यू एफ कमीशन नहीं ले सकता। एच यू एफ 44AD का बिजनेस कर सकता है, कोई मना नहीं है, फंड्स एच यू एफ के लगाइए, बाकी लोन ले लीजिए, लेकिन एच यू एफ को बैंक लोन नहीं देता, नो, कोई बैंक लोन नहीं देगा एच यू एफ को, बता दो। पर एच यू एफ अपने बन ले सकता है या किसी से लोन ले सकता है और बिजनेस कर सकता है, करिए बिजनेस एच यू एफ में, करता देखेगा उस बिजनेस को। अरे बिजनेस करेंगे तो करता उसकी सैलरी भी ले सकता है एक रीजनेबल अमाउंट का उस बिजनेस से, अगर बिजनेस होगा तो सैलरी करता ले सकता है, अगर बिजनेस नहीं है एच यू एफ का तो सैलरी करता नहीं ले सकता, करता क्या कोई भी मेंबर ले सकता है, लेकिन अगर बिजनेस है तो एच यू एफ बिजनेस कर सकता है। 44AD का बिजनेस करिए, 2,00,00,000 तक सेल हो, 8% दिखाइए, और वो का तो 8% 16,00,000 तक भी आपकी इनकम हो सकती है, लेकिन फंड्स जेन्युइन होने चाहिए। नंबर 2, बिजनेस भी जेन्युइन होना चाहिए, हल्के से कहा, बिजनेस भी जेन्युइन, क्योंकि यहाँ तो लोग पता नहीं क्या करते हैं, कुछ भी बेचा नहीं, सेल भी दिखा देते हैं और फिर ये 44AD में चले जाते हैं। ध्यान रखना GST भी है कई चीजों में, क्योंकि पहले तो कपड़ा यहाँ हमारी कंट्री में इतना कपड़ा बिकता था जितना कि प्रोडक्शन ही नहीं होती, और मैंने कहा कैसे करते हो, सर कपड़ा बेचा है, कोई टैक्स तो है ही नहीं, बैठ तो है ही नहीं, कपड़ा बेचकर हमने खरीद 44AD में इनकम दिखा दी। लेकिन अब कपड़ा भी नहीं बिक सकता, कपड़े पे भी GST है, ध्यान रखना GST तब 20,00,000 तक ही है एग्जेम्पशन, 20 के ऊपर तो टैक्स है, तो आपको ध्यान रखना है, गलत काम करते हुए 10 बार सोचना है, गलत काम नहीं करना चाहिए। और मैं तो छोड़ दिया है, 100 चूहे खा के बिल्ली हज को जा चुकी है, ये पहले बता दूं, मैं तो 100 चूहे खा के बिल्ली हज को चला गया हूं, और आपने 99 खाए हैं तो एक और खा लेना, इसके ऊपर मत खाना, बिल्कुल मत खाना, जमाना बदल गया है। एक एक इंफॉर्मेशन इनकम टैक्स डिपार्टमेंट के पास है, सबका 360 डिग्री प्रोफाइल बन चुका है, इसलिए हाथ जोड़ के विनती है कि अब आप टैक्स दो, अपनी जान छुड़ा, रिस्क मत लो, थोड़ा बहुत प्लानिंग करनी है वो चीज अलग है, आटे में नमक चलता है, सिर्फ नमक नमक नहीं चलेगा, ये जो आप पहले करवाते रहे या करते रहे, जमाने बदल गए हैं। तो मैं आज जोड़कर विनती करता हूं कि आप HUF में, ये लीगल है, कोई गिफ्ट लेना कोई बुरी गलत थोड़ी है, लेकिन क्रॉस
शिफ्ट नहीं होनी चाहिए कि मैं उसकी अच्छे पकड़े जाए और पकड़ेंगे तो कहेंगे तो टैक्स प्लानिंग, वो नहीं होनी चाहिए। तरीके हैं वो मैं बाद में वेबिनार में क्या बताऊं, लेकिन गिफ्ट जेन्युइन होनी, गिफ्ट लेकर आप एचयूएफ क्रिएट कर सकते हैं। लेकिन एचयूएफ हमेशा मेल मेंबर की होती है, फीमेल की नहीं होती। लेकिन फीमेल उसमें वाइफ ऑटोमेटिक मेंबर है, डॉटर बाय बर्थ सेम राइट एज दैट सन, ग्रैंडसन उसकी बहन वो ही। अब मैं जब बता रहा हूं, जब भी एचयूएफ का पार्टीशन होगा तो डॉटर को उतना ही हक मिलेगा जितना बेटे को मिलता है। तो लोगों ने बड़ा शोर, बड़े लेक्चर दिए, 20 तो अभी दिए, पहले भी बहुत देता रहा। तो किसी ने कहा सर इसका मतलब है मेरी बहन शेयर लेके जाएगी जब भी मेरे फादर की एचयूएफ की पार्टीशन होगी, फादर की एचयूएफ की, क्योंकि बहन अभी तुम्हें शेयर मिलना। मैंने कहा बिल्कुल लेके जाएगी, लेकिन रोता क्यों है, तेरी बीबी लेके भी तो आएगी, तेरी बीबी लेके भी तो आएगी। कहता ठीक है सर, लेकिन रुकिए सर, बीबी मेरी एक है, बहनें मेरी दो हैं, उसका क्या करूं, उसके मेरे हाथ में कुछ नहीं है सर, बहनों को दोनों को शेयर मिलेगा। जब भी फादर की एचयूएफ की बात कर रहा हूं, फादर की एचयूएफ में फादर की जब भी पार्टीशन हुआ उस एचयूएफ का, बेटे को भी उतना हक है जितना बेटियों को है, चाहे वो बेटी शादीशुदा है चाहे बेटी अनमैरिड है, सेम राइट मैंने आपको बता दिया। तो बेटी को उतना ही शेयर मिलेगा, लेकिन हमारी बेटियां अच्छी होती हैं, रेलिंक्विश कर देती, बाहर भाई को दे देती, लेकिन हस्बैंड नहीं मांगता है, ये भी ध्यान रखना। बेटी देने को तो तैयार है, शी इज रेडी टू गिव, लेकिन कईयों के हस्बैंड कहते कैसे कैसे दे देगी तू, तेरा तो राइट है, तो बेचारी क्या करे। लेकिन हमारी कल्चर है, अभी बहनें अभी भी अच्छी हैं, बहनें हक लेना नहीं चाहती भाइयों का, ये मैंने बहुत देखा है। हमारी बहनें बहुत अच्छी हैं, मेरी तो बेटियां हैं तो मैं क्या कहूं, उनके तो बहनें, वो तो भाई है ही नहीं है, लेकिन बहनें करती हैं। लेकिन ऐसा नहीं है, अब जमाना बदल गया है, बेटियों का भी वही हक हो गया है जो बेटों को है। तो आजकल तो लोग बेटों को भी उतना ही देते हैं जितना बेटियों को देते हैं, वो जमाना चले गए, आप पुरानी चीजें छोड़ दो, बेटा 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 बेटा। हम भी यही करा करते थे, मेरी माँ भी यही करा करती थी, मेरे फादर भी यही करा करते थे, मेरे ग्रैंड फादर भी यही करते थे, बेटा ही होना चाहिए। लेकिन मेरी बेटियां थी तब भी मेरी माँ ने कहा था एक बेटा जरूर होना चाहिए, मैंने कहा मतलब नहीं है, अब वो बेटा नहीं है मेरा, लेकिन मेरे भाई कहते हैं तू ज्यादा सुखी है। मैंने कुछ नहीं बोला मेरे भाई कहते हैं तू ज्यादा सुखी है, क्योंकि डॉटर पूछती है, शादी के बाद भी पूछती है। मैं ये नहीं कह रहा बेटे नहीं पूछते, उस दिन बुरा मान जाना शिवम को बोला, मैं तो जानकर भड़काता हूं बच्चों को ताकि उनको याद रहे माँ बाप की इज्जत करनी है, माँ बाप का ध्यान रखना है। हम मैं मजाक में कहता हूँ ए सन इज ए सन टिल ही गेट्स ए वाइफ, ए डॉटर रिमेंस डॉटर थ्रू आउट हर लाइफ। लेकिन ऐसा कुछ नहीं है, एक्सेप्शन ऐसी बेटियां भी देखी हैं जो बाप को तंग कर मारती है शादी के बाद, ऐसे बेटे भी देखे हैं जो हीरे हैं हीरे, उन्होंने मोती दान किए अपने, जो बच्चे इतने हीरे अपने माँ बाप का ध्यान रखते हैं। अरे ठीक है उनको प्रॉब्लम आती है बीवी की एक तरफ, माँ एक तरफ, बाप एक तरफ, लेकिन यही तो अकलमंदी है कि कैसे बैलेंस रखना है। लेकिन बेटे बहुत अच्छे हैं, ऐसी बात नहीं है, सबके नहीं है, लेकिन कुछ बेटे ऐसे भी हैं जिसके बारे में मैं कुछ कह नहीं सकता और कहना भी नहीं चाहिए, ना करे बार। लेकिन फिर मैं हाथ जोड़ता हूं, थोड़ी सी गलती हमारी भी है अगर बेटे अगर कपूत हो गए, क्योंकि हमने ही तो पाला है उनको, अगर हमने उनको शिक्षा अच्छी दी होती तो वो कपूत क्यों होते। कई बार सोसाइटी का असर हो जाता है, मानता हूं जमाने का असर है, आजकल पता नहीं है, और कई बार बीवी की मजबूरी हो जाती है, वो बातें अलग है। लेकिन आजकल तो हस्बैंड ज्यादा तेज है बीवियों के, वो जमाने बदल गए हैं। ये भी बता दूं, आप कहेंगे मेरे साथ कुछ ऐसा हुआ, नहीं नहीं सर मेरे साथ कुछ ऐसा नहीं हुआ, मेरा सन इन लॉ बहुत अच्छा है, एक पैसा भी नहीं लेता, ऐसा कुछ नहीं है। लेकिन मैं एक बता रहा हूं, जमाने में वक्त में बहुत बदलाव आ गया है, ये जो मटेरियलिस्टिक वर्ल्ड है, रियल स्टेट, ये जो दिमाग में पैसा दिमाग में आ गया है, ये जिंदगी में बहुत तंग करता है। अरे माँ बाप की सेवा करो सर, मैंने उस दिन भी कहा था हम तो फंस गए, हम तो माँ बाप से भी डरते थे और अपने बच्चों से भी डरते, ये क्या जमाना आ गया सर, क्योंकि बच्चे ही एक दो हैं, डरना ही पड़ता है, वो भी ब्लैकमेल करते हैं एक हमें जरूर एक्सप्लॉइट करते हैं, उनको पता है कैसे करना है, बचपन में भी करा करते थे, जब उनको नहीं दिलवा तो लेट जाते थे जमीन पर, हम भी करते थे शायद, हमें क्या पता हम भी करते होंगे कि ये दे के दो, ये लेके दो, ये लेके दो। पर आजकल तो माँ बाप बगैर के ही दिलवा देते, वो तो बगैर के ही हर चीज उनको फैसिलिटी है,
जबकि इनको इतनी फैसिलिटी देनी नहीं चाहिए, लेकिन हमने दी है। हमने कॉम्प्लेक्सेस हैं कि जो हमें नहीं मिला अपनी लाइफ टाइम में, हम अपने बच्चों को पूरा ही देना चाहते। सर उनको पैसे की वैल्यू होनी चाहिए, बच्चों को पैसों की वैल्यू जरूर होनी चाहिए, ये मैं आपको बता दूं। देना तो उन्हीं की है, कमाता तो उन्हीं के लिए हूं, लेकिन मैं हमेशा कहता हूं जब तक मैं जिंदा हूं या तुम आप जिंदा हैं, अपने लिए सफिशिएंट रख लेना। बच्चों को गिफ्ट दो, मना नहीं करता, हमारा फर्ज है उनको सेट करना, हमारा मर्ज है, लेकिन बच्चों को गिफ्ट दो, लेकिन अपने लिए इतना पैसा रख लो ताकि यूं करना ना पड़े, मांगना ना पड़े। जिंदगी में ये जो कर्म है ना मांगना, ये आदमी को खत्म कर देता है। तो जमाना बदल गया, बच्चे अच्छे हो सकते हैं, फिर भी दिल नहीं करता बच्चे से पैसे मांगने का। आपको पता ही है, सारी उम्र दिया हो तो अच्छा, बच्चा खुद दे दे, वो तो उसकी तो वो तो बच्चा हीरा है, लेकिन आपका दिल नहीं करता है, तो उतना पैसा जरूर रख लेना जितना पैसा आप और अपनी वाइफ के लिए सफिशिएंट हो। और आजकल कुछ पता नहीं है कि सफिशिएंट अमाउंट क्या है, यू नेवर नो हाउ मच इज सफिशिएंट, क्योंकि कुछ नहीं पता खर्च होता है तो मेडिकल में तो पता नहीं कितने करोड़ों रुपए भी खर्च होता है। मैंने अपनी वाइफ के ऊपर भी खर्च किया, तो इसलिए मैं कह रहा हूं कि आपके पास सफिशिएंट पैसे हो, मांगना ना पड़े। ये अच्छा, मैं HUF पे आ रहा था कि HUF आप बिजनेस कर सकते हैं, और HUF में आप रोज हर साल का प्रॉफिट बांट सकते हैं। एक मैं बताया करता हूं कि 10 लाख से ऊपर HUF में इनकम हो, या अब तो 15 हो गई, तो बांट लीजिए करंट इनकम, क्योंकि आपको भी 30% देना है, HUF को भी 30 देना है, लेकिन HUF से बाद में बांटना मुश्किल होता है। एक चीज और बता दूं, अगर सारे मेंबर चाहें तो आप अनइवन डिस्ट्रीब्यूशन भी कर सकते हैं, सारा का सारा प्रॉफिट एक ही को दे सकते हैं। इवन पार्टीशन में भी यही रूल है, आप जब HUF की पार्टीशन करना चाहते हैं, पहले तो बता दूं कंप्लीट पार्टीशन होता है, पार्शियल पार्टीशन अलाउड नहीं। HUF में पार्शियल पार्टीशन आफ्टर 31 दिसंबर 1978 इंकम टैक्स रिकॉग्नाइज नहीं करता, इनकम टैक्स डज नॉट रिकॉग्नाइज पार्शियल पार्टीशन। हाउएवर हिंदू लॉ रिकॉग्नाइजेस पार्शियल पार्टीशन, अंडर हिंदू लॉ यू कैन डू पार्शियल पार्टीशन, कि इतना बांट दिया इतना रखा, ये प्रॉपर्टी इसको दे दी, ये हो सकता है पार्शियल, बट अंडर इनकम टैक्स इट इज नॉट अलाउड। इफ यू डू पार्शियल पार्टीशन, लेट मी टेल यू, ऑल्दो द प्रॉपर्टी विल गो टू दैट पर्सन, बट इनकम फ्रॉम दैट प्रॉपर्टी विल कंटिन्यू बी टैक्स इन द हैंड्स ऑफ द व्हाट यू कॉल द HUF, वो HUF के हाथ में टैक्स लगेगा अगर आपने पार्शियल पार्टीशन कर दिया। ये भी बता दो। अब मैं एक और चीज बताने जा रहा हूं, सपोज मेरी HUF है, मेरे दो बच्चे हैं, वाइफ भी होती, चलो मैं एक एग्जाम्पल देता हूं, या बेटा भी होता, इफ आई डाई इंटेस्टेट, या मैं विल करना चाहता हूं, तो मैं विल उतना ही कर सकता हूं जितना मेरा शेयर बनता है, हैड देयर बीन ए पार्टीशन। मेरी HUF में दो बच्चे और मेरी वाइफ है, तो पार्टीशन होता तो कितना मिलता, 1/4, तो 1/4 ही ले सकता, कोई मेरी मदर नहीं हो सकती मेरी HUF में, मदर लीनियर डिसेंडेंट होता है या वाइफ होती है, असेंडेंट नहीं होता। अगर मेरी डेथ हो जाती है और मेरी HUF है, उसमें मेरी वाइफ और दो बच्चे हैं, मेरी डेथ के बाद मेरा 1/4 शेयर ही होता है, अगर दो बच्चे, तीन है तो 1/5 होगा, चार है तो 1, ओ इसे कहते हैं पर स्ट्राइप होता है पर ब्रांच, एक शेयर बीवी को, बाकी शेयर बच्चों, इक्वल शेयर, उसके बच्चों को बाद में देखेंगे, पहले बच्चों को। अगर मेरी डेथ हो जाती है तो मैं अपना शेयर दो तरीके से दे सकता हूँ, एक तो मैं विल कर सकता था कि जब भी मेरी डेथ होगी तो जो मेरा शेयर बनेगा वो मेरे इसको जाएगा, ये मैं कर सकता हूँ विल, अपना शेयर कर सकता हूँ, अपने बच्चों का शेयर नहीं, अपनी वाइफ का नहीं, अपना शेयर। What would have been my share had there been a partition before my death? That share will go to my legal heir. I can always make a will of that share. पूरी अचीव नहीं उस शेयर की। Secondly, अगर वो मैं नहीं करता तो उस केस में जो मेरा शेयर है वो मेरे लीगल हेयर को जाएगा इन देयर इंडिविजुअल कैपेसिटी, जो मेरा शेयर है। अगर मेरे चार थे और मेरी डेथ हो जाती है और मैंने अपना शेयर की विल नहीं करी, तो 1/4 शेयर जो मेरा था, हैड आई बीन अलाइव, वुड गो टू माय लीगल हेयर ऑफ क्लास वन के लीगल हेयर। क्लास वन नहीं होगा फिर क्लास टू नहीं होगा तो एग्रीगेटेड कोग्नेट, फिर वो हिंदू सक्सेशन एक्ट लग जाएगा।
मैं HUF में हिंदू सेक्शन नेट लगा सकता हूँ, ये मैं आपको बताऊं, अगर मैंने अपना शेयर, मेरा शेयर ओनली, मेरे बच्चों का नहीं, मेरी बीबी का नहीं, मेरा शेयर विल गो टू माय लीगल हेयर इन देयर इंडिविजुअल कैपेसिटी. लीगल हेयर कौन से, वही जो मैंने बताए थे हिंदू सेक्शन एक्ट में, क्लास वन, फिर क्लास टू, फिर एग्नेट्स, फिर कॉग्नेट्स, वो जाएगा. तो अपना HUF का शेयर, ये मत सोचना मेरी HUF तो सारी मेरी है, अरे भूल जाओ, वो दयाबागा में है, वो दयाबागा में मतलब वेस्ट बंगाल और असम में है, और केरला में HUF नहीं है. प्लीज नोट, केरला में HUF बंद हो चुकी है 1976 के बाद, बाकी जगह HUF सेम है. मेरा शेयर उतना ही होगा जितना मैं अगर अलाइव होता तो कितना, पार्टीशन होती तो कितना मिलता. वो कैसे पार्टीशन होता, सुनिए, जब भी पार्टीशन होगा कैसे होगा, सपोज मेरे दो बच्चे हैं, वाइफ है और मैं पार्टीशन करना चाहता, बच्चों के बच्चे भी हैं, वो बाद में देखेंगे. वन फोर्थ विल गो टू द फादर जिसकी HUF है, वन फोर्थ विल गो टू द मदर उसकी वाइफ को, वन फोर्थ टू द सन, वन फोर्थ टू द डॉटर. पहले चार शेयर हो गए, पहली से कहते हैं ब्रांच पर स्ट्राइक, पर स्ट्राइक. अब जो वन फोर्थ मेरे सन को मिला है वो अपने आगे बच्चों में बांटेगा, कंप्लीट पार्टीशन करने के लिए अमंगस्ट ऑल द को पार्सर. उसके को पार्सर कौन है, उसका बेटा और उसकी बेटी, वो अपने आपस में बांटेंगे इक्वल रेशियो. उसको मिला था वन फोर्थ, वन फोर्थ का इक्वल रेशियो क्या होगा, वन ट्वेल्थ उसको मिल जाएगा, वन ट्वेल्थ उसके बेटे को मिल जाएगा, वन ट्वेल्थ उसकी डॉटर को मिल जाएगा. अब जो उसके बेटे को मिला उसको भी बांटना पड़ेगा, चार जनरेशन तक बटता है और कंप्लीट पार्टीशन तब माना जाता है, चार जनरेशन तक. मैंने कहा जो शेयर बेटे को मिला वो अपने बेटा और बेटी के साथ बांटेगा, जो शेयर बेटे को बेटे को मिला वो अपने बेटे और बेटी के साथ बांटेगा, क्योंकि वो को पार्सनर है. ये लेफ्ट साइड थी, इधर तो बेटी है, सिर्फ बेटी को शेयर बेटी को मिल जाएगा जब भी पार्टीशन होगा, पूरा मिलेगा, बेटी के बच्चों को नहीं मिलेगा, बेटी को मिलेगा. और बेटी अलाइव नहीं है और पार्टीशन हुआ है तो व्हाट वुड हैव बीन हर शेयर दैट विल गो टू हर चिल्ड्रन, उसके चिल्ड्रन को मिल जाए. ये पार्टीशन है और पार्टीशन आप कर सकते हैं, लेकिन HUF नेवर डाइज. मैं अपनी फादर की HUF भी है, मेरी HUF भी है, और मेरा बेटा होता तो अपनी HUF भी बना सकता है बाय टेकिंग विल, बाय विल से या गिफ्ट से. मेरे बेटे के बेटे का बेटा भी बना सकता है अगर वो शादीशुदा और उसका इशू है. मैं अपनी HUF का कर्ता हो सकता हूं, मैं अपने फादर की HUF का कर्ता हो सकता हूं अगर फादर अलाइव नहीं है और मैं एल्डेस्ट हूं. मैं अपने फादर, देखिए ये लिखा है एल्डेस्ट, लेकिन लॉ है कि अगर सारे डिसाइड करें तो एनी अडल्ट मेंबर कैन बी कर्ता. ये जरूरी नहीं है एल्डेस्ट, अगर सारे मेंबर डिसाइड कर ले तो एनी अडल्ट मेंबर कैन बी ए कर्ता. डॉटर कई बार अपना हक छोड़ देती है, नहीं नहीं मेरा भाई बनेगा, कर सकते. लेकिन अब ये 9/9/2005 के बाद है, 9/9/2005 से पहले की तो बात ही छोड़ दो, उसमें तो हक ही नहीं है. 9/9/2005 के बाद तो जो बेटे का, मैंने आपको बताया बेटी का जो है वो बेटी वो आ गया, उसका शेयर उसको. मैं HUF का ये आपको तरीका बता रहा हूँ, पार्टीशन का बता दिया. पार्टीशन बेटी करा सकती है, बेटी के बच्चे नहीं करा सकते, बीवी नहीं करा सकती. तो ये जब भी कराएगी बीवी को शेयर मिलेगा. मैं अपनी फादर के, अगर मेरे फादर का HUF थी और मैं एल्डेस्ट हूँ तो मैं अपनी फादर का HUF भी करता हो सकता हूँ, अपना भी हो सकता हूँ. अपनी बेटी के HUF का नहीं हो सकता, बेटे का नहीं हो सकता, ग्रैंड फादर का हो सकता हूँ. क्यों, HUF मरती नहीं जब तक पार्टीशन ना हो जाए. HUF कभी नहीं मरती जब तक पार्टीशन ना हो जाए. सो मेरी ग्रैंड फादर की HUF है, मेरी HUF है, मेरे फादर की HUF है, मैं तीनों का करता भी हो सकता, कोई मना नहीं, कोई मना नहीं है. आई कैन बी ए कर्ता ऑफ माई फादर से HUF, माई ग्रैंड फादर से HUF, माई ग्रेट ग्रैंड फादर HUF, बट आई कैन नॉट बी ए कर्ता ऑफ माई सन्स HUF. आई कैन नॉट बी, मैं अपनी सन की HUF में है ही नहीं, मैं को पार्सल हूं ही नहीं, क्योंकि तो लीनियर डिसेंडेंट से बनती है और असेंडेंट से तो बनती नहीं HUF. बेटे का हक बाई बर्थ है, बेटी का हक बाई बर्थ है, ये तो मैंने आपको बता दिया. HUF अगर मेरी है आप उसको हटा नहीं सकते. इंडिविजुअल में आप जो मर्जी करिए, अपने शेयर HUF का है वो आप जिसको मर्जी दीजिए, लेकिन बाकी शेयर जो उसका पैदा होते ही मिल गया उसको, ए चाइल्ड इन द वूम ऑल्सो हैज द सेम राइट इफ ही इज बॉर्न अलाइव. अगर एक बच्चा माँ की पेट में है, अगर जिंदा पैदा हुआ, चाहे आपने विल कर, चाहे आपने सक्सेशन एक्ट है, उसका पूरा हक है. फादर की डेथ हो जाए तो पूरा हक है,
पैदा होते ही उतना ही हक मिलेगा जितना फादर की एज में हुआ था. ही वॉज अलाइव इफ अलाइव पैदा. डेथ हो गई अगर फादर अलाइव होगा, सॉरी बेटा वूम में होगा और फादर की डेथ हो गई है वूम के बगैर, तो जो फादर का शेयर है सक्सेशन में जो मिलता था बच्चों को उसको भी मिलेगा अगर वो अलाइव पैदा हो गया. स्टिल बह गया तो खत्म. ये लॉ है. अगर दोनों आदमी हैं हस्बैंड वाइफ और लेट से दो भाई हैं, अब उसका लीगल हेयर कौन होगा? मेरे बेटा बाप है, भगवान ना करे बेटा बाप ट्रेवल कर रहे हैं, दोनों का एक्सीडेंट हो गया, दोनों की डेथ हो गई, तो इसमें लीगल हेयर कौन होगा? जो बेटे की डेथ हुई ना वो माना जाएगा कि वो सर्वाइव कर रहा था. जो जूनियर होता है वो सर्वाइव कर रहा था, तो क्योंकि सर्वाइव कर रहा था उस वक्त बाप की डेथ हुई है, तो उसके बेटे के जो बच्चे हैं उनको शेयर मिल जाएगा, उनके बेटे के बच्चों को शेयर मिल जाएगा. मैं बता रहा हूँ क्योंकि बाप की उम्र ज्यादा होगी बेटे की कम होगी, तो दोनों की इकट्ठी डेथ हो गई, तो बाप का जो प्रॉपर्टी है वो बेटे को मिलनी थी, बेटा ये माना जाएगा जैसे सर्वाइव किया हुआ तो मिल जाए. लेकिन एक सक्सेशन एक्ट में मर्डरर को कोई हक नहीं होता, जो मर्डरर हो गया घोषित उसको कोई हक. और एक और बात, अगर किसी ने अपना रिलीजन चेंज कर लिया, सपोज बेटे ने रिलीजन चेंज कर लिया, तो बेटे को तो हक मिलेगा चाहे रिलीजन चेंज कर लिया हो, लेकिन बेटे के बच्चों को नहीं मिलेगा. जी नहीं, बेटा था वो अब मुस्लिम बन गया है, हिंदू एंड डिवाइड फैमिली का मेंबर है, बस कोई बात नहीं, बेटे को हक मिलेगा लेकिन बेटे के बच्चों को नहीं मिलेगा. वो तो अगर वो मुस्लिम बनने के बाद पैदा हुए, मुस्लिम बनने से पहले पैदा हुए वो मिलेगा, जो मुस्लिम बनने के बाद पैदा हुए उनको नहीं मिलेगा. चिल्ड्रन ऑफ द पर्सन हु कन्वर्टेड इनटू मुस्लिम और जो भी इस्लाम में आ गया या कैसे आ गया उसको नहीं मिलेगा, जो चिल्ड्रन बाद में पैदा. ऐसे बेटी का भी है, अगर बेटी पैदा हो बेटी का हक है लेकिन बेटी के बच्चों को हक नहीं मिलेगा अगर उसकी बेटी ने कोई रिलीजन कन्वर्ट कर लिया, वो खुद जिंदा है उसको मिल जाएगा, लेकिन उसके बाद उसके बच्चे पैदा हुए हैं उसके बाद मुस्लिम बनने के बाद या कोई और क्रिश्चियन बनने के बाद वो नहीं मिले. ये भी आपको क्रिश्चियन का इंटेस्टेड डेथ 1925 एक्ट में लिखा हुआ है. क्रिश्चियन का जो इंटेस्टेड डेथ का सिस्टम है, क्रिश्चियन पारसी ज्यूस, वो 1925 एक्ट में लिखा हुआ है. हमारा अलग एक्ट है लेकिन क्रिश्चियन का वही इंडियन सक्सेशन एक्ट में इंटेस्टेड का एक चैप्टर सेपरेट है क्रिश्चियन का. लेकिन जो मोमेडन होते हैं उनका तो शरीयत लॉ है, उनका तो शरीयत लॉ है सेपरेट फॉर सुन्नीस सेपरेट फॉर शियास. वो तो आपको मैंने बताया वो तो विल भी नहीं कर सकते 1/3 से ज्यादा जब तक कि सब जिनका राइट है उनसे परमिशन ना ले, वो कर नहीं सकते. तो मैं इतना ही बताना चाहता था, क्वेश्चन होंगे तो मैं क्वेश्चन ले लेता हूँ. जो भी आपके क्वेश्चन है आप जरूर पूछ सकते हैं, क्योंकि मॉडरेटर साहब बैठे हैं अरुण जी, वो बात कर लेंगे बताएंगे, मैं जरूर लूंगा. थैंक यू जी. सर एक दो क्वेश्चन है जो हमारी तरफ से ही है, लेते हैं कि कुछ लोग कहते हैं कि जब प्रॉपर्टी होती है और जब उसको ट्रांसफर करते हैं चाहे मूवेबल मूवेबल हो तो सब कोपास्टर्स की परमिशन चाहिए होती है. इज इट ट्रू सर? अगर विल है कि नहीं है? नहीं अब विल नहीं, एचयूएफ है, एचयूएफ एग्जिस्ट कर रही है, कर्ता कोई प्रॉपर्टी को सेल करना चाहता है क्या उसको सब कोपास्टर्स का परमिशन लेनी? देखिए मैं आपको बताऊं एक चीज कर्ता एक्ट करता है नो डाउट. दयाबागा में तो पूरे फादर को पूरा हक है, दयाबागा लॉ में. मिताक्षरा में ही इज मैनेजिंग द अफेयर्स, ही इज अ राइट. वो गिफ्ट नहीं कर सकता. देखिए गिफ्ट नहीं कर सकता, कई करते अपने आप को गिफ्ट कर दे ना. एचयूएफ गिफ्ट ले सकता है लेकिन एचयूएफ गिफ्ट नहीं कर सकता, रिलीजियस वाइज पर्सनली करता है. होता क्या है मैं आपको बताऊं कि आप कह रहे प्रॉपर्टी बेची, तो अगर बेचकर आएगा किसके पास? इसी के पास आएगा. तो ऐसा कोई नहीं है, लेकिन जो खरीदने वाला है ना वो कहता भैया भाई इसने मेरे सबके साइन कराओ, क्योंकि उसको डर है कि कल कोई खड़ा हो जाए कह दे कि मेरा राइट था. या और माइनर चाइल्ड का तो बहुत दिक्कत है, क्योंकि माइनर का मेजर होके कह दे मेरे बाप ने डिसीजन कैसे ले लिया, या ग्रैंडसन कह दे मेरे दादा ने डिसीजन क्यों ले लिया, ये मेरे अगेंस्ट जा. तो वो नॉर्मली कहते हैं कि सबके साइन करो. एचयूएफ की प्रॉपर्टी बिकती बहुत मुश्किल है, इसी कारण बिकती नहीं है कि कल कोई भी खड़ा. हाँ अडल्ट मेंबर है सबसे साइन करा लो जान छूट जाती है, लेकिन माइनर से साइन तो होल्डर नहीं है ना, तो माइनर के टाइम में तो और दिक्कत होती है. मैं आपको बता रहा हूँ कि ये प्रॉब्लम. अरे मैंने वो ये रवि जी ने आपको श्रीपद सिंघानिया मधुपद सिंघानिया और गौतम सिंघानिया का बताया था, अरे उनकी एचयूएफ भी थी, एचयूएफ में वो ले गया अपना शेयर. अरे वो
एचएफ में उसने कहा चलो ठीक है मैं निकल गया, उसका उसका जो पोता था खड़े होकर बोल गया तूने कैसे शेयर मेरे बाप ने ले लिया, मेरा शेयर बनता, उसने भी केस कर दिया अपने दादे को। तो भाई माइनर होते हैं तो खरीदने वाला लेट द बायर बी बीवेयर, उसको डर लगता है कि कल कोई आके लड़ने लग जाएगा तो सबसे साइन करा, और माइनर से तो और ही डर लगता है, ये कारण है, अदरवाइज कोई कारण नहीं है, क्योंकि यू हैव ऑथराइज्ड द कर्ता टू एक्ट ऑन योर बिहाफ, और कर्ता अगर कोई काम गलत करेगा तो ही तो गलत होगा, लेकिन हमेशा अच्छा यही रहता है एचयूएफ की प्रॉपर्टी में बाकियों से साइन करा लें तो अच्छा। बैंक में देखिए एचयूएफ में जब भी बैंक अकाउंट खुलता है तो पूरी स्टेट कर्ता के नाम देने पड़ते हैं सबके, और आपका रूल रूल है जब कर्ता बदलेगा या सॉरी कर्ता के साथ को पार्सल के नाम देने पड़ते हैं, और कोई कॉर पार्सल एडिशन होता है तो आपको इन्फॉर्म करना चाहिए बैंक को। बैंक कहता है वो दे दो एचयूएफ की डीड दे दो, अरे एचयूएफ की डीड वीड नहीं होती, लेकिन आप एक एमओयू तो बना सकते हैं ना, एमओयू में या एफिडेविट तो दे सकते हैं ना कि ये मेरा मैं करता हूँ, ये मेरे बच्चे हैं, ये इसके को पार्सनर है, ये ग्रैंडसन है, ये डिटेल देनी पड़ती है। एचयूएफ को लोन इसीलिए तो दिया नहीं जाता, बैंक एचयूएफ को लोन क्यों नहीं देते, वही झगड़ा है कि पैसे को वो कोई खड़े हुआ कहेगा मैं क्यों जिम्मेदार हूँ, और अब तो लॉ आ गया है, तो इसलिए मैं कह रहा हूँ कि एचयूएफ के केस में थोड़ा डर लगता है इमूवेबल प्रॉपर्टी में, मूवेबल में तो फर्क ही नहीं पड़ता ना, इमूवेबल में ज्यादा फर्क। और बोलिए सर। सर कुछ लोग कहते हैं कि जैसे अब न्यूक्लियर फैमिलीज ज्यादा हो गई हैं और डाइवोर्स रेट्स बहुत बढ़ गए हैं, तो उसमें डाइवोर्स के बाद का क्या सिचुएशन है कोई? सर डाइवोर्स में तो लिखवाया जाता है कि अब इसके बाद तुम्हारा कोई हक नहीं है, डाइवोर्स में तो लिखवाया जाता है अब कोई हक नहीं है, अगर आपने नहीं लिखवाएंगे तो उस केस में तो उसका राइट है, ये तो पक्की बात है, डिवोर्स में लिखवाया जाता है कि शी डजंट हैव एनी राइट, एलिमनी है तो एलिमनी डाल दो, लेकिन डिवोर्स में लिखा जाता है कि इसके आगे से इसका कोई राइट नहीं होगा। लेकिन मैं ये बताता हूँ, अगर एक बार और बता दूं, अगर डेथ हो जाती है आदमी की, उसकी बीबी ने दूसरी शादी करा ली है, बीबी का हक है उसकी प्रॉपर्टी में? मैं दोबारा बोल रहा हूँ, बीबी ने दूसरी शादी करा ली है कोई फर्क नहीं पड़ेगा, बीबी का हक है। हाँ अगर बेटे की वाइफ ने करा ली है उसका नहीं, बीवी का है, बीबी ने दूसरी शादी भी करा ली तो कोई फर्क नहीं पड़ता है, क्योंकि तब तक तो बीबी थी ना जिस दिन तक वो जिंदा था, तो बाद में ही शादी कराई है ना, उसका पूरा हक है, सेम राइट एज एट अ सन, ये मैं पहले बता दूं। चलिए आगे शिवम क्वेश्चंस लीजिए कुछ। थैंक यू सो मच गिरीश सर फॉर दिस अमेजिंग सेशन, मतलब पूरा हम जूम पर फुल कैपेसिटी, मतलब पूरा फुल कैपेसिटी पे थे एंड यूट्यूब पर भी काफी ऑडियंस थी, एंड आई थिंक एवरीवन इज कनेक्टेड सो वेल, इतने सारे मैसेजेस आ रहे हैं कि लवली सेशन, amazing session. Thank you. So thank you so much for the plethora of knowledge in Saturday. आज तो तेरे बारे में कुछ नहीं कहा मैंने। नहीं नहीं सर। चलो। सर तो questions पहले हम यहाँ chat के लेंगे and बीच बीच में YouTube and please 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 do that. First question is coming from Mr. Gopal Arora. Is it advisable to buy property in HUF, that is immovable property in HUF name? If it has been done in the past, what should be done to avoid future complications? मैंने अभी आपको बताया, यही सवाल तो अरुण जी ने पूछा था। बिल्कुल मैंने उसको जवाब दे दिया कि इमूवेबल प्रॉपर्टी में प्रॉब्लम यही होती है जब बेचने जाते हैं ना, तो उनको हमेशा बायर को ये बायर फील्स कि भाई देयर मे बी सम एनी अदर को पार्सल हु मे कम अप एंड से दैट हाउ डिड माय फादर डिड और हाउ माय ग्रैंडफादर वाज हैड नो राइट टू डू दैट, सो फॉर दैट रीजन बिकॉज बाय बर्थ द चाइल्ड हैज अ राइट, बाय ग्रैंडसन हैज अ राइट बाय बर्थ, इवन द ग्रैंड डॉटर, इसलिए कह रहा हूँ उसमें झगड़े पड़ने की वजह से immovable property normally should be avoided in the name of HUF. But otherwise, there is absolutely no restriction. You can own the property, but it is never in the name of HUF. It is kept in the name of member, karta of the HUF. अरे करता के नाम हो या member के नाम हो, property HUF के नाम, HUF तो artificial person नहीं, वो नहीं होगा, करता ही होगा, लेकिन उसमें लिखा जाता है करता of such and such HUF. या मेंबर ऑफ सच एन एचयूएफ, और फंड्स किसके होते हैं, फंड्स एचयूएफ के। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन इज कमिंग फ्रॉम मिस्टर देवेंद्र यादव। आई हैव अ डॉटर एंड सन बोथ यूएस सिटीजंस, कैन दे बी अ पार्ट ऑफ माय एचयूएफ? वेरी व्हाई नॉट, उससे क्या फर्क पड़ता है, वेदर यू आर इन इंडिया, यू आर आउटसाइड इंडिया, इवन कर्ता कई बार आउटसाइड इंडिया होता है, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता। एचयूएफ को हम रेजिडेंट कहते हैं इफ इट इज होली और पार्शली कंट्रोल्ड फ्रॉम इंडिया। कर्ता भी नॉन रेजिडेंट हो सकता है, बच्चे भी नॉन रेजिडेंट हो सकते हैं, कोई फर्क नहीं पड़ता, वो बच्चे हमारी एचयूएफ के वो माने जाएंगे बाय बर्थ। थैंक यू। चलिए आगे बोलिए।
Next question is coming from YouTube Live. Dr. Rathore is asking, can tax planning be done by formation of HUF? Is there any genuine advantage of making an HUF for father, mother or married son? मैंने अभी क्या बोला, सारी तो कहानी बना दी, सारी तो बता दिया क्या फायदा होगा. अभी पूछ रहे सी, मैं को सीता को कौन ले गया था? अरे राम, सीता को रावण ने ले गया था, मैं नहीं ले गया था. मैंने पूरी तो हिस्ट्री सुना दी आपको कि एचयूएफ बनाने से आपको टैक्स का फायदा होता है 1,87,500 रुपीस अगर फायदा है 10 लाख तक. अगर आप पुरानी रिजीम में जाएंगे, नई रिजीम में जाएंगे 2,62,500 प्लस 4% एक सेपरेट एसएससी क्रिएट होता है. और एचयूएफ क्रिएट करने के लिए मैंने बोला कि आप गिफ्ट ले सकते हैं. दो राठौर जी, अब आप तो रिटायर हो चुके हैं, अब आप गिफ्ट आप एचयूएफ बना सकते हैं, अभी भी कोई दिक्कत नहीं है, ये बनाइए 2,51,000 की गिफ्ट ले लीजिए किसी से भी. लेकिन जेन्युइन होनी चाहिए, बार बार बोल रहा हूँ, बाद में मुझे मत कहना कि मरवा दिया सर आपने, मैंने कोई नहीं मरवाया, गिफ्ट जेन्युइन होनी चाहिए. चलिए सर एक क्वेश्चन आया है कि कर्ता अपनी विल के अंदर ये लिख सकता है कि मेरे एल्डर चाइल्ड को कर्ता ना बनाया जाए और यंगर को नहीं. नहीं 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 नहीं, कर्ता के पास कोई हक नहीं है एल्डर्स को ना बनाए. हाँ सारे मेंबर डिसाइड करके किसी को भी बना सकते, ऑल द मेंबर्स में डिसाइड एनीबॉडी कैन बी अ कर्ता, बट ये कह नहीं सकता ये बेटा कपूत है इसको मत बना, ये हो ही नहीं सकता सर, ये हो ही नहीं सकता भाई. बर्थ राइट है तो कपूत हो या सपूत हो, आपको सोचना चाहिए था, वो तो भाई बर्थ है. हाँ वो रेलिंकुश करना चाहता है, आप पार गद्दी नहीं दे सकते उसको, अपनी प्रॉपर्टी से पार गद्दी दे सकते हैं, एचयूएफ से पार गद्दी नहीं दे सकते, एचयूएफ से आप उसको नहीं हटा सकते, वो बाई बर्थ उसका राइट है, बेटी का भी बेटे का भी, ये सोच के चलना बाई बर्थ राइट है. और उसका वही शेयर है जो मैंने आपको बताया पर स्ट्राइप, ये पहले बता दूं. संजय सिंघानिया जी का एक क्वेश्चन है रिगार्डिंग गिफ्ट के बारे में कि एचयूएफ मेंबर्स को गिफ्ट दे सकता है? जी नहीं देगा, वो पार्शियल पार्टीशन माना जाता है. आप करंट इनकम को बांट लीजिए अनइवन, लेकिन एक्यूमुलेटेड इनकम जो आपके यहाँ पड़ी अगर उसको देंगे तो पार्शियल. हाँ एचयूएफ अपने जितने पैसे कमाता है वो फैमिली पे खर्च कर सकते हैं, आप घर का खर्चा उससे कर सकते हैं, बेटे की शादी उससे कर सकते हैं, सब अगर एग्री करें बेटी की शादी भी कर सकते हैं, लेकिन फैमिली एक्सपेंसेस कर सकते हैं एचयूएफ में. लेकिन एचयूएफ किसी को गिफ्ट देगा मेंबर को तो वो पार्शियल पार्टीशन माना जाता है बिकॉज इट इज आउट ऑफ एक्यूमुलेटेड इनकम. करंट इनकम आप अनइवन बांट सकते हैं, लेकिन दूसरे ऑब्जेक्ट कर सकते हैं अगर अनइवन बांटे तो, सबका एग्रीमेंट हो तो बांट सकते हैं. थैंक यू सर. Next question we are getting from Mr. Rishabh Agarwal. Can we do IT, web services, businesses, manpower supply business under HUF? देखिए वो professional नहीं होता, वो तो आप भी कर सकते हैं, manager रख के भी कर सकते हैं. Profession होता है, profession 44AA में are defined है, income tax में. Profession includes legal, medical, medical engineering, architecture, profession of accountancy, company secretary, authorized representative, film artist. इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी का प्रोफेशन होता है अगर खुद करे तो. इंफॉर्मेशन आईटी है तो वो आ गया ना, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी प्रोफेशन होता है वो खुद इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी वाला हो तो. अगर उसने अलग कर रखा है वो खुद आईटी का नहीं है और आईटी की कंपनी खोल रखी है तो कंपनी तो खोल ही नहीं सकता प्रोफेशन, तो उसमें कर सकते वो कर सकते, अदरवाइज आईटी भी आता है प्रोफेशन में. सर उसमें टीडीएस जो है वो अपना 194J में कट जाता तो इस चीज का जी. सर जो आईटी सर्विसेज का जो टीडीएस है वो 194J में काट देते हैं तो वो फिर अगेन कंसल्टेंट बिजनेस में शो हो जाएगा. देखो भैया मैंने ये बताया कि अगर टीडीएस सिर्फ इंडिविजुअल का भी होता है, फर्म का भी होगा, कंपनी का भी होगा, कंपनी का भी प्रोफेशन कर ही नहीं सकती राइट. तो कंपनी पर ये तो एचयूएफ है, ये तो एचयूएफ है ना, कंपनी तो नहीं, एचयूएफ है. एचयूएफ में अगर आईटी वाला मेंबर करता है तो ये ऑब्जेक्ट कर देगा कि ये तो इंडिविजुअल इनकम है. लेकिन अगर कोई और आपने मैनेजर रख के काम किया है या खुद वो आईटी का नहीं है और आईटी की कंपनी खोल के बिजनेस किया है तो ये बिजनेस है, करिए बिजनेस, कौन मना करता है. और फिर टीडीएस कटेगा तो एचयूएफ का कटेगा, बात क्या हो गई. राइट थैंक यू सर. और आजकल टेक्निकल सर्विसेज के लिए आईटी के लिए अलग है, टेक्निकल सर्विस के लिए 5% 2% हो गया है, अब वो नहीं रहा 10%. ओके सर थैंक यू सर. एनी अदर? Next question is coming from Mr. Pradeep Goyal Barnala. It is an extensive question. ये हमेशा सवाल पूछता है, बहुत पुराना आदमी है, मेरे लेक्चर हर एक सुनता है. प्रदीप के लेक्चर इतने बड़े बड़े होते हैं, ये रोज सुनता है और ये बार बार भी सुनता है. मुझे समझ नहीं आया यही टॉपिक उसने दो बार तो सुन लिया है. अब वो मैं एक एग्जाम्पल दिया करता हूँ,
कि वो जो आपको याद होगा कि एक पिक्चर चल रही थी उसमें एक सीन आया, नहीं बोल रहा किससे का सीन आया, तो वो सीन आया तो गाड़ी पास हो जाती, और जब गाड़ी पास हो गई तो सीन नजर नहीं आया, तो वो बार बार पिक्चर देखने जाता था। समझ गया मैं क्या कहना चाहता हूँ, बच्चा बैठा है सामने इसलिए मैं बोल नहीं रहा, लेकिन बच्चे आजकल ज्यादा समझदार हैं, तो वो एक लेडी कपड़े उतारने के जा रहे थे, तो वो सीन आ गया गाड़ी पास हो जाए, तो वो रोज पिक्चर देखने जाए, क्या हुआ, कहता किसी दिन तो गाड़ी लेट आएगी ना। तो ये प्रदीप गोयल साहब भी यही करना चाहते हैं, क्या कर रहे हैं गोयल साहब, आप बोलो गाड़ी तो उसी टाइम पे आएगी, चिंता मत करो, आप ऐसे अलग पूछ लेना, क्योंकि आपका क्वेश्चन हमेशा बड़ा होता है, ये हर प्रोग्राम मेरा अटेंड करता, मैं मानता हूँ, लेकिन सवाल भी पूछता है और इतना लंबा पूछेगा, मैं कर दूंगा। सदी जी आपने पहले भी तो लेक्चर अटेंड किया इसी चीज के ऊपर, आवाज ठीक नहीं आ रही आपकी, कुछ खुला हुआ है आपका, आवाज ठीक नहीं आ रही सर, ये सर अभी आ रही है, अब आ रही है सर, एक्चुअली ये प्रैक्टिकली ना मेरे को प्रॉब्लम आ रही है किसी केस में, तो इसलिए मैंने आपको ये क्वेश्चन पुट अप किया है। पूछ लो, लेकिन आप तो पीछे भी पूछा था, ये थोड़ी है, ये हर बार इनका सवाल आता है सर, और मैंने अगर वो ही अगर दोबारा सवाल वो ही आया तो फिर तो गाड़ी वाला ही केस है, तेरे बता रहा हूँ। चलो बोलो बोलो बोलो, जवाब नहीं दे रहे, हंस रहा हूँ यार, बोलो ना यार, बोलो बोलो सर, बोलो सर, एक्चुअली इफ एनी इमूवेबल प्रॉपर्टी सर, ये मैंने दिया हुआ है, आप पढ़े नहीं है, बोलो मैं यहाँ से, फिर आपकी आवाज गूंज रही है, जरा पहले ठीक आ रही थी सर, अभी ये यहाँ पे मैंने क्वेश्चन दिया, यहाँ से पढ़ेंगे या मैं बोलूं ऊपर की, मेरे पास सामने नहीं है, शिवम कर दो जरा, शिवम सामने कर दे, मैं पढ़ लेता हूँ, शिवम पढ़ के सुना देगा, हाँ जी मैं पढ़ के सुना देता हूँ, एक सेकंड, इफ एनी इमूवेबल प्रॉपर्टीज परचेज्ड बाय एचयूएफ आउट ऑफ इट्स फंड्स बट परचेज डीड वाज रजिस्टर्ड इन द पर्सनल नेम ऑफ कर्ता, in jamabandi revenue records the property has been entered in the name of karta according to registered purchase deed, what is the status of this property for HUF and at the time of further sale of this property whether CG will be charged in karta individual hands or in HUF? No, it will not be charged in individual hands. Thodi si aapne mistake zarur kari hai ki you have purchased in the name of karta, you had to buy in the name of karta, but you should have mentioned there that it is HUF property through karta. अब आपने गलती कर दी, लेकिन फंड्स किसके हैं? The funds belong to HUF. Since fund belongs to HUF, तो ये HUF की प्रॉपर्टी रहेगी। अब आपके ऊपर ये डिपेंड करता है कि आपने दिखाया क्या अभी तक इनकम टैक्स में, ये मेन पॉइंट है। सर इशू ये है, इनकम टैक्स में अगर HUF का दिखाया शुरू से ही फिर कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन इनकम टैक्स में आपने इंडिविजुअल दिखा दिया तो फिर मैं क्या करूँ, तो दिखाया आपने, आवाज आ रही है, आ रही आ रही है, और ऐसे है अभी जो बायर है वो हमें चेक दे रहा है इंडिविजुअल नाम पे, कोई बात नहीं, उसके साथ एक अंडरटेकिंग ले लीजिए कि वो टीडीएस जो काटे एचयूएफ के नाम काट दे और आपको वो कर दे दे और आपको मिल जाएगा बेनिफिट इसमें, आप इसको एचयूएफ की इनकम दिखा, मैं पहले आपसे ये पूछ रहा हूँ आपने अभी तक दिखाया क्या उस प्रॉपर्टी को, ये तो बताओ इनकम टैक्स में, कोई प्रॉब्लम नहीं है, कर्ता के नाम चेक ले लो, लेकिन उसको एक अंडरटेकिंग दे दो, टीडीएस उसको दे दो, TDS उसके नाम काट दे, 37B, रूल 37B पढ़ लीजिए, वहाँ अलाउड है और वो कर सकते हैं, वो अंडरटेकिंग दे दीजिए, TDS उसका काट लेगा और ये कर ले, कोई दिक्कत नहीं, मिल जाएगा। आवाज आपकी नहीं आ रही ठीक सर, आपकी कट रही है, शिमन भी पूछ ले और कोई सवाल इसमें है, प्रदीप जी पेमेंट आप अगर वो इंडिविजुअल में दे रहा है तो आप इंडिविजुअल से पेमेंट ट्रांसफर कर दीजिए, वो TDS इंडिविजुअल का काट लेता है तो आपकी IT रिटर्न में प्रोविजन है, यू कैन, यस प्रोविजन वहां भी है, वहां पर भी प्रोविजन है IT रिटर्न में, मैंने तो डलवाया, मैं ही भूल गया कहना, वहां पे भी प्रोविजन है कि आप दिखा दो वहां गया। नेक्स्ट क्वेश्चन इज कमिंग फ्रॉम मिस्टर फ्रॉम CA नरेंद्र विज, banks usually creating problems for HUF as partner as HUF is not having any Aadhaar number. What are your views on this? HUF ka Aadhaar hota hi nahi kabhi. Dekhi, karta ka Aadhaar hota hai. You can't be a partner as a HUF. The karta becomes partner on behalf of HUF. So karta ka Aadhaar dijiye. HUF kabhi bhi partner nahi ho sakti. The karta on behalf of HUF can become partner of the HUF. Partner of the firm. Wo ban jaye.
उसमें क्या दिक्कत है, आधार दीजिए। और बैंकों को वैसे भी कुछ पता तो है नहीं कि एच एफ होती क्या, उनको कॉन्सेप्ट ही नहीं आता है। लेकिन एक चीज बता दूं, अगर एच एफ पार्टनर है तो उस फर्म को लोन नहीं मिलता है, वो कहते हम नहीं देंगे। एच एफ पार्टनर में शुरू करता ही पार्टनर है तो भी नहीं देते। चलिए आगे बोलिए। There are tons of questions coming, but थोड़े दो तीन और ही लेते हैं हम। नहीं नहीं, तो tons आए हैं तो आप metric ton ना लेना, किलोग्राम में ले लो जितने हैं। चलो। Mr. B K Tandon is asking, how can we increase the corpus of the HUF? Can members make contributions individually? I told you when you make a contribution, clubbing of income होगा उसने amount की member जो देंगे, और वो clubbing हो जाएगी, लेकिन income club होगी, income और income club नहीं। तो आप उससे इनकम को क्लब करवा लो, उससे फर्दर इनकम जो आएगी वो क्लब नहीं हो। तो ये रूल भी तरीका है, अदरवाइज तो मेंबर से लेके कोई फायदा नहीं होता, क्लबिंग है। लेकिन अगर उसको आपने एग्जेम्प्ट इनकम में लगा दिया तो क्लबिंग होनी नहीं। सर, सीए अनुराधा गुप्ता जी कॉम्प्लीमेंट दे रही है, वी ऑल लव टू हियर यू सर सिंस 29 इयर्स। हां जी 29 इयर्स 29 ईयर मेरी उम्र बताइए। नहीं नहीं 29 इयर्स से आपको सुन रहे हैं। मैं मजाक कर रहा हूँ यार। चलो ठीक है, थैंक यू वेरी मच, वेरी थैंक यू वेरी मच। एक चीज और बता दूं सीए वालों को, बता दूं सीए एचयूएफ का कर्ता नहीं हो सकता अगर सीए बिजनेस कर रहा है, वो कर्ता अगर एचयूएफ बिजनेस कर रही। मैं भूल गया कहना, जो सीए बैठे हैं अगर सीए बिजनेस कर रही है तो वो कर्ता नहीं हो सकता। दोबारा बता दो जी, अगर HUF बिजनेस कर रही है तो CA अगर उसका कर्ता नहीं हो सकता, चार्टर्ड, क्योंकि HUF की कोई तकलीफ नहीं है, इंस्टीट्यूट ऑफ चार्टर्ड अकाउंटेंट, ये हमारे गवर्नमेंट नॉमिनी बैठे हैं सुन रहे हैं रवि गुप्ता जी, यही डिसिप्लिनरी कमेटी में एक्शन ले लेंगे आपके अगेंस्ट, आपने बिजनेस कैसे कर दिया। इवन बिजनेस शेयर का भी नहीं कर सकते, अरे सर शेयर इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं, बिजनेस नहीं कर, और वो तो बिल्कुल ही नहीं कर सकते FO का, फ्यूचर एंड ऑप्शन का, क्योंकि वो तो होता ही बिजनेस है, वो तो होता ही बिजनेस है। सो प्लीज कर्ता बदल दीजिए, चाहे कर्ता कुछ नहीं करता, कर्ता फिर भी कर्ता होता है, ये मैं आपको बता दूं। सीए बिजनेस नहीं कर सकता, मतलब कर्ता अगर एचयूएफ बिजनेस नहीं कर सकती अगर सीए उसका कर्ता, ये बता बदल दीजिए कर्ता। लेकिन वाइफ कर्ता नहीं हो सकती, वाइफ कर्ता नहीं हो सकती। तो मुझे किसी ने पूछा सर हस्बैंड की डेथ हो गई, वाइफ किसके दोनों माइनर चाइल्ड हैं तो क्या होगा, माइनर चिल्ड्रन है दोनों, अब क्या करें? मैंने कोई बात नहीं, नेसेसिटी है टिल द चाइल्ड गेट्स मेजॉरिटी, नेसेसिटी है, इसलिए मदर विल बी द मैनेजर टू लुक आफ्टर द अफेयर्स ऑफ द एचयूएफ, ये डिसीजन है, मदर विल बी लुक आफ्टर बट शी कैनॉट बी ए कर्ता ऑफ द एचयूएफ, शी विल लुक आफ्टर द अफेयर्स ऑफ द एचयूएफ टिल वन ऑफ द चाइल्ड गेट्स मेजॉरिटी। जिस दिन मेजोरिटी हो गई उस दिन चाइल्ड कर्ता बन जाएगा, एचयूएफ कर्ता वो बन ही नहीं सकती, वाइफ कर भाई, डॉटर बन सकती, वाइफ कर्ता नहीं हो सकती, ये भी बता दिया मैंने। अगर दो बच्चे ही रह गए और दोनों माइनर है, दो बच्चे दोनों डॉटर या दोनों बच्चे हैं माइनर हैं, तो कोर्ट से आप अपॉइंट करवा सकते हैं गार्डियन, कोर्ट कैन अपॉइंट गार्डियन ऑफ दैट एचयूएफ और वो एचयूएफ कंटिन्यू कर सकती टिल द चाइल्ड गेट्स मेजोरिटी, ये भी हो जाता है कि बाप माँ बाप की डेथ हो गई, दोनों बच्चे माइनर है और बाप की एचयूएफ थी, और बाप की एचयूएफ तो चिंता मत करिए, गार्डियन अपॉइंट कर देता है कोर्ट, अंडर सेक्टर वो तो रूल है, और कोर्ट अपॉइंट कर देगा गार्डियन तो वो एचयूएफ चल सकती। सर मैं नाम तो नहीं बताऊंगा, बड़ी टेक्निकल बातें बता रहा हूँ मैं आपको। सर एक क्वेश्चन आया आपकी बात पे ही, नाम नहीं मैं बताऊंगा, इफ ए सीए इज होल्डिंग एन ऑफिस विद अकाउंटेंट्स एंड क्लर्क doing accounting and other non-audit service, can he use his HUF firm? No. HUF firm, आप करता मत बने, करता मत बने, जो मर्जी करे, आप करता नहीं होगा, he cannot be a करता, ये law है, मैं HUF के law में थोड़ी लिखा है, ये institute तंग करेगा भैया, उनको पता लग गया, वैसे सब कर ही रहे हैं, बताते नहीं है, कर तो रहे हैं, मुझे पता है, फ्यूचर एंड ऑप्शन तो कई कर रहे हैं पर बताते नहीं है, लेकिन भैया रिटर्न कहीं भाई पकड़ी गई ना, और वहां पर देखा होगा कर्ता आपने लिखा है और वहां बिजनेस इनकम नजर आई और किसी ने कंप्लेंट कर दी तो आप फंस जाएंगे, मैं बता, इसलिए हटा दीजिए, हटा लीजिए, या बिजनेस मत करिए, या फिर इंस्टीट्यूट से परमिशन मिल जाती है, ये भी बता दूं, परमिशन ले लीजिए कि मेरी मजबूरी है सर, परमिशन ले लो और फिर अपॉइंट कर दो किसी मैनेजर को। सर इसको रैप अप करें,
आप ये आपके ऊपर है, मेरे पास तो शाम को 5 बजे तक वो बोलता रहूंगा, सवाल का जवाब देता रहूंगा, ये तो आपके ऊपर है कब बंद करना चाहते हैं। आपको लंच करना है, मुझे भी करना है, नो डाउट अभी टाइम है, एक ही बजे अभी, तो आप पूछ सकते हैं, कोई अच्छा सवाल हो तो पूछ लिया। अच्छा है कॉप ऑप्शनल को लोन दिया जा सकता है इंटरेस्ट फ्री? लोन तो किसी को भी दिया जा सकता है, और इंटरेस्ट लेके तो बगैर इंटरेस्ट के भी दिया जा सकता है, लोन तो दिया जा सकता है। टीम गिफ्ट का इशू तो नहीं आएगा? ना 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 ना, देखिए सेक्शन 56(2) में लोन जो देते हैं वो कंसीडरेशन है, रीपेमेंट ऑफ लोन, ये तो लॉ डिसाइडेड है, रीपेमेंट ऑफ लोन इज अ कंसीडरेशन, इंटरेस्ट और नो इंटरेस्ट देयर इज नो प्रॉब्लम। मैं अपनी वाइफ को लोन दे सकता हूं, मैं अपने बच्चों को लोन दे सकता हूं, नहीं इंटरेस्ट चार्ज करता, मेरे को कौन रोक सकता है? कोई नहीं रोक सकता। नो नो नथिंग भाई। एक और क्वेश्चन आ रहा है, मिस्टर शिकरे इज आस्किंग फ्रॉम फेसबुक लाइव, if son has HUF already, can father form a new HUF? क्यों नहीं होता? फादर अपनी HUF बनाए, बेटा साथ में आ जाएगा, उसकी अपनी HUF है, फादर की अपनी HUF है, क्यों नहीं आ सकता? अब फादर को बड़े देर लेट ख्याल आया कि मेरे बेटे की HUF तो मेरी क्यों नहीं है, भला उसकी कमी मेरी कमी से ज्यादा सफेद क्यों है? यही वाली बात है भाई ना, बनाना चाहे तो बना ले, मुझे कम मना किया, फादर बना सकते अपने बेटे के साथ, वो कॉर्पस ले ले, फादर की बन जाएगी, बेटा की ऑलरेडी है तो है। ये तो उल्टे जमाने हैं, उल्टे बास बरेली को, फादर से बेटा अपना अलग बनाता है, ये बेटे से फादर बना रहा है, बना लो सर, कोई मना नहीं। प्रमोद शर्मा जी पूछ रहे हैं, आफ्टर द डेथ ऑफ फादर HUF इज फॉर्म्ड। HUF इज फॉर्म्ड, ये कैसे हो सकता? फादर के बाद HUF के बाद नहीं होता, मैंने आपको बोला। मदर आगे क्वेश्चन और आ रहा है, कैन मदर बी ए मेंबर ऑफ HUF लीविंग ब्रदर? फादर की अगर HUF थी तो मदर ऑटोमेटिक मेंबर होती है, वाइफ ऑटोमेटिक मेंबर होती है, लेकिन फादर ने मरने के बाद थोड़ी HUF बनेगी फादर की, फादर की तो जिंदे में ही बनेगी HUF, और वाइफ उसकी ऑटोमेटिक होती है, शी इज ए मेंबर ऑफ HUF, बट शी विल गेट शेयर ओनली व्हेन देयर इज अ पार्टीशन, बट शी कैन नॉट आस्क फॉर पार्टीशन। Shivam? Yes. Another question is, Dr. Rathod is also saying, thank Baldev you very much sir, for the answer, but, ji ne but you have interest income har of... Shivam, dubara poochho. Shivam, dubara poochho. If HUF conducts commission income through staff, then is there any objection? Sir, dekhiye, main 31 tarikh wali commission keh raha hu. Agar aapka business hai, जहां पर आपने एक एजेंसी ले रखी है और आप माल बेचते हैं और उसके ऊपर कमीशन आती है, तो आप पक्का आड़ती हैं, तो क्या प्रॉब्लम? वो तो बिजनेस है। ये कच्चा आड़तिया वाली कमीशन की बात कर रहा हूँ कि अच्छा। मतलब है एंट्री ले ली बस और कुछ नहीं, समझ में आया मेरा क्या मतलब है? अगर आप बिजनेस खुद कर रहे हैं तो कमीशन वाला जो काम है, जैसे आप रेंटल का कमीशन लोगे तो वो तो आप ही की है, HUF की थोड़ी हो जाएगी कि आपने जी मेरे प्रॉपर्टी डीलर हूँ, HUF का प्रॉपर्टी डीलर थोड़ी होगा, वो तो नहीं माना जाए, वो नहीं माना क्यों, कमीशन का काम करता है। लेकिन अगर आपने पक्का आड़तिया है, आपको बिजनेस एजेंसी बिजनेस है, वो कमीशन लेता है, तो कोई दिक्कत थोड़ी है, वो तो कमीशन ही है, वो जो डिस्काउंट कह लो कमीशन कह लो वो तो अलाउड है, लेकिन मानते नहीं है ये, कहते ये वो वाले वो जो कमीशन लेते हो 31 मार्च वाली या वो वाली जो बोगस टाइप की लगती है, वो कहते ये तो आपने शो कॉज नोटिस आएगा, वाई दिस इनकम बी नॉट टैक्स इन योर इनकम, एक बात आएगा शो कॉज नोटिस, ये तो आता ही रहता है। चलिए आगे बोलिए। राजेश अग्रवाल सर इज आस्किंग, आफ्टर डिसॉल्विंग द प्रेजेंट एचयूएफ, राजेश अग्रवाल जी को खुद पूछने दीजिए। हां जी हां जी हां जी, आई हैव अनम्यूटेड राजेश सर। हां जी राजेश जी आइए। सर सर नमस्कार, सर नमस्कार, नमस्कार जी नमस्कार। सर मेरा एक क्वेश्चन था कि प्रेजेंट यदि एचयूएफ को हम डिसॉल्व कर दें तो क्या सेम अगेन फॉर्म हो सकती है विद द सेम मेंबर विद द सेम करता? पहले तो पॉइंट होता है कि एचयूएफ को डिसॉल्व वही पार्टीशन कहते हैं, नंबर की पार्टीशन, फुल पार्टीशन कहते हैं। पार्टीशन में आप किसी को निकाल के रीयूनियन कर सकते हैं, रीयूनियन सारे करके दोबारा नहीं, कोई एक तो निकले फिर रीयूनियन कर ली। अच्छा अच्छा, अरे पार्टीशन तो तभी करते हैं जब झगड़ा होता है यार, वैसे कौन करता है पार्टीशन? सर डिसॉल्यूशन के बाद, आफ्टर डिसॉल्यूशन पार्टीशन ही बोला जाता है, यहाँ डिसॉल्यूशन वर्ड नहीं है, ओके पार्टीशन ही है, उसको हम डिसॉल्यूशन बोल देते हैं तो पार्टीशन ही है सर। देयर इज नो क्वेश्चन ऑफ डिसॉल्यूशन, इट इज अ पार्टीशन। ओके सर, ओके सर, है कि अगर आपने एक बार फुल पार्टीशन कर दिया, गोली कर दिया, उसके बाद वही सेम मेंबर्स दोबारा बना सकते हैं कि सेम HUF? नहीं नहीं सारे नहीं, एक आ जाकर ही रीयूनियन हो सकता है, रीयूनियन कर सकते हैं। ठीक है सर, ठीक है सर, थैंक यू सर, थैंक यू वेरी मच। चलिए और कोई सवाल,
CA Narendra Garg is asking, sir, what is the name of the case which you were mentioning, Anu Gupta versus, to get the decided case? Anu Gupta, Anita Sujata Sharma versus Manu Gupta. Sujata Sharma versus Manu Gupta mein ye likha gaya ki daughter agar eldest hai to she will be a karta. Daughter will be a karta. Jaruri nahi hai ki eldest child hoga, eldest son nahi. Wo agar aapas mein decide kare alag hai, lekin ye Sujata Sharma वर्सेस मनु गुप्ता की जजमेंट है दिल्ली हाई कोर्ट की, ये मैंने आपको बताया। सर, वी आर नियर टू वन। ओके सर। है तो आई रिक्वेस्ट डॉक्टर रवि गुप्ता जी, प्रेसिडेंट ऑफ द सोसाइटी, टू गिव योर क्लोजिंग रिमार्क्स एंड थैंक्स। थैंक यू अरुण, थैंक यू सर फॉर एन एक्सेलेंट सेशन टुडे। And I think after this, there should be no questions on succession. अब आप अगला वेबिनार करेंगे अगर डिफरेंट ऑडियंस में, तो आई थिंक क्वेश्चंस नहीं होने चाहिए, unless until the audience is different. The importance of succession planning, importance of writing a will. If you do not write a will, what are the consequences? आपने ये सारी चीजें बहुत अच्छी तरह से एक्सप्लेन कर दी हैं. And I think it has been an excellent session for all the participants. Thank you so much, sir. Thank you all the participants for being such a lovely audience, and I think we will continue with this series of webinars, and soon we will come up with another topic of mutual interest. Thank you everyone. Thank you. Thank you. Thank you. Take care everyone. Please stay healthy. Take care. Be अभी भी lockdown खत्म नहीं हुआ है, मैं बता दूं. Unlock हुआ है, लेकिन unlock में भी lock रही है ज्यादा. रवि जी ने तो बंद करवा दिया मेरे को, मैंने कहा या रवि जी ने कहा, हमने तो बंद कर दिया ऑफिस दोबारा, अब दोबारा खोले टाइम लगेगा. मेरे ऑफिस में बैठा हूं. आप तो ऑफिस में सर, आपका घर और आपका ऑफिस एक ही बात है ना. अब ये अनु जी, ये अरुण जी बैठे हैं, वो कहेंगे मैं तो ऑफिस में बैठा हूं. अरे वो घर ही तो है उनका, तो ऑफिस क्या बना हुआ. ये तो यही कहेंगे घर के अंदर उन्होंने अपनी लाइब्रेरी बना रखी है, तो आपका ऑफिस होगा. अरे सर, ये अश्विनी जी भी देखा रहे हैं उनके घर, वो देखो लाइब्रेरी. नहीं नहीं, मैं तो ऑफिस में ही बैठा हूँ सर. अच्छा, ऑफिस आपका. हाँ, अब तो आपका ऑफिस दूर हो गया, पहले घर के अंदर था, अब आपका ऑफिस दूर है. मान लिया, मान लिया. ठीक है, थैंक यू, ऑल द बेस्ट, टेक केयर, प्लीज टेक केयर. थैंक यू, थैंक यू सर, थैंक यू वेरी मच. थैंक यू, थैंक्स अ लॉट.